السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد اور ثنا تعریف اور توصیف عظمت اور بزرگی کبریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جس کی نعمتیں بے شمار ہیں جس کے احسانات انگنت ہیں جس نے ہم کو ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا جس نے ہمارے عقیدے کو کفر و نفاق کی گندگیوں سے محفوظ فرمایا اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہم کو ایمان کی اطاعت کی فرما برداری کی سنت کے راستے پر چلنے کی بدعتوں سے بچے رہنے کی زندگی ہم کو عطا فرمائے اور ہماری موت بھی اللہ رب العالمین ایمان پر اسلام پر اطاعت پر فرمائیں خیر پر ہمارا خاتمہ فرمائیں. ہم لوگ سورۃ البقرہ کی تفسیر پڑھ رہے ہیں اور سورۃ البقرہ کی تفسیر کے حوالے سے ابتداءً یہ بات بتائی گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کے آغاز ہی میں تین قسم کے لوگوں کا ذکر کیا ہے. پہلا ذکر ہے ایمان والے طبقے کا جس کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت سے نوازا ہے, جس کو اللہ تعالیٰ سیدھا راستہ دکھاتا ہے, جس کے راستے پر چلنے کی ہم اللہ رب العالمین سے صبح و شام دعائیں کرتے ہیں. دوسرا راستہ کفار کا راستہ ہے, وہ کفار جنہوں نے ہٹ دھرمی کا راستہ اختیار کیا ہے اور جنہوں نے اپنے بارے میں یہ طے کر لیا کہ وہ ایمان نہیں لے کر کے آئیں گے. ان کا کفر کسی غور و فکر کے نتیجے میں نہیں ہے, کسی استدلال کے نتیجے میں نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے دلیلیں دیکھی اور دلیلوں کے نتیجے میں وہ اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ان کو کفر کرنا ہے, بلکہ ان کا کفر ان کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے ہے. تو کیونکہ ان کا کفر استدلال اور عقلی ضابطوں کی وجہ سے نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں یہ بات طے کر دی ہے کہ ان کے سامنے کتنی بھی دلیلیں رکھ دی جائیں, کتنے بھی دلائل ان کے سامنے بچھا دیے جائیں, وہ ایمان نہیں لے کر کے آئیں گے. اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے. دوسری قسم کا ذکر تھا اہل کفر کا ذکر. اور تیسری قسم کا ذکر, تیسرے طبقے کا ذکر جس کا سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں یہاں پر ذکر کیا ہے, وہ ہے منافقین کا طبقہ. منافقین سے مراد وہ لوگ جو نہ تو کھل کر کے اپنے کفر کا اظہار کرتے ہیں, نہ ہی ان کے دل میں تصدیق اور ایمان ہے. اور ان کے حوالے سے بات چل رہی تھی, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس سے پہلی والی آیت میں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ, کہ لوگوں میں بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم آمنا باللہ, ہم اللہ پہ ایمان لائیں اور ہم آخرت کے دن پر ایمان لائیں, وما ہم بمؤمنین, حالانکہ وہ ایمان والے نہیں ہوتے. یعنی اپنی زبان سے ایمان کا اقرار تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کے دل میں ایمان نہیں ہوتا. اور ہم نے ایمان کی تعریف یہ پڑھی ہے کہ مومن وہ ہے جس کے دل میں بھی ایمان ہو اور اس کی زبان پر بھی ایمان ہو. محض زبان سے ایمان لانا آدمی کو فائدہ نہیں پہنچاتا اگر اس کا دل ایمان سے خالی ہے. اس کو بعض علماء کہتے ہیں القول باللسان لا ينفع الانسان, کہ محض زبان سے کوئی چیز بول دینا انسان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتا, کیونکہ ایمان محض زبان سے اقرار کا نام نہیں ہے. ایمان نام ہے زبان سے اقرار کا, دل میں تصدیق کا, اور اپنے جوارح سے اپنے جسم کے اعضاء سے دین کے احکام پر عمل کرنے کا. تو یہ وہ لوگ ہیں جو زبان سے ایمان کا اظہار تو کرتے ہیں لیکن ایمان ان کے دل میں نہیں ہوتا. ان کے بارے میں سب سے زیادہ تفصیلات اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں کیونکہ یہ سب سے خطرناک قسم کے لوگ ہیں. کسی بھی مسلم معاشرے کے لیے ان سے زیادہ نقصان دہ, ان سے زیادہ ضرر رساں, ان سے زیادہ فساد پھیلانے والا, ان سے زیادہ مسلمانوں کو تکلیف دینے والا کوئی نہیں ہے. لہٰذا مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ اپنے معاشرے میں ایسی صفات رکھنے والے لوگوں پر نظر رکھیں جو زبان سے ایمان کا دعویٰ تو کرتے ہیں دل میں ان کے ایمان نہیں ہوتا. وہ کچھ بول رہے ہوتے ہیں دل میں ان کے کچھ اور ہوتا ہے. ان کا کردار, ان کا عقیدہ ان کی زبان سے میل نہیں کھاتا. یہ بہت خطرناک قسم کے لوگ ہوتے ہیں. یہ اپنی دشمنی دل میں چھپائے ہوئے ہوتے ہیں
और इनके जबान पर मुस्कुराहट फैली हुई होती है। ये दोहरे किरदार के लोग होते हैं, ये दोहरे चेहरे के लोग होते हैं, ये दो तरफ से नफा उठाने की कोशिश करने वाले लोग होते हैं, ये हमेशा आपका साथ छोड़ने के लिए तैयार होते हैं मुश्किल वक्त में, और जैसे ही राहत आती है ये दोबारा आपके साथ आ जाना चाहते हैं। तो ये किरदार मुनाफिकीन का बड़ा खतरनाक किरदार है। ऐसे लोग जो दो चेहरे के हों वो मुसलमानों के लिए बहुत नुकसानदायक है, अहले ईमान के लिए बहुत नुकसानदायक है, मुसलमानों के मुआशरे के लिए बहुत नुकसानदायक है। तो उनसे बच करके रहना, उनको निगाह में रखना, उनकी साजिशों पर नजर रखना और उनकी साजिशों से मुस्लिम माशरे को, मुस्लिम समाज को, मुस्लिम सोसाइटी को बचा करके रखना, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ये भी एक तरह का जिहाद है। एक जिहाद तो वो होता है जो आप बाहर के दुश्मन से करते हैं, सरहदों पे करते हैं, अपनी सरहदों की हिफाजत के लिए। पर उन सरहदों पर जो जिहाद होता है, वहां पर जो मुजाहिद होता है, वो खुले दुश्मन से जिहाद कर रहा होता है। वो खुला हुआ दुश्मन आपके सामने से आता है आपके आप पर वार करने के लिए। उससे लड़ाई आसान होती है क्योंकि उसकी आप पहचान कर सकते हैं। उससे जो लड़ाई होती है वो ताकत की लड़ाई होती है, उससे जो लड़ाई होती है वो तीर और तलवार से लड़ाई होती है, उससे जो लड़ाई होती है वो कुव्वत और बाजू की ताकत की लड़ाई होती है। ये बाहर का दुश्मन है, मुनाफिकीन अंदर के दुश्मन होते हैं। ये सामने से वार नहीं करते, पीछे से वार करते हैं। ये सामने से कुछ और मोहब्बतों वाले चेहरों से मिलते हैं और उन मोहब्बतों वाले चेहरों के पर्दे में बुग्ज छुपा हुआ होता है और ये बुग्ज बहुत खतरनाक होता है। काफिर दुश्मन को, जो खुला हुआ दुश्मन है, उसको पहचानना मुश्किल नहीं है क्योंकि वो अपनी दुश्मनी का अपनी जबान से इजहार कर रहा होता है। लेकिन जो मुनाफिक दुश्मन होता है उसको पहचानना भी मुश्किल होता है क्योंकि वो धोखा दे रहा होता है। उसको पहचानने के लिए एक तरह की फिरासत चाहिए होती है, एक तरह का विजडम चाहिए होती है, एक तरह की मखसूस नजर चाहिए होती है उसको पहचानने के लिए, क्योंकि वो जो जाहिर कर रहा होता है वो होता नहीं, और जो वो होता है वो जाहिर नहीं कर रहा होता। तो ये तबका माशरे का सबसे मुजिर, सबसे नुकसानदा, सबसे तकलीफ पहुंचाने वाला तबका है। ये दोगले किरदार के लोग हैं, ये दोरंगी इख्तियार करने वाले लोग हैं, ये दोहरी शख्सियत वाले लोग हैं। लिहाजा इनकी एक शख्सियत देख करके धोखा नहीं खाना चाहिए, इनके जाहिर पे जा करके इनसे धोखा नहीं खाना चाहिए कि मुसलमानों के बहुत शदीद दुश्मन होते हैं। अल्लाह के नबी के जमाने में भी थे, और ऐसा नहीं है कि वही आना बंद हो गई तो अब मुनाफिकीन का दौर खत्म हो गया। हर दौर में मुस्लिम तबके में मुनाफिकीन रहेंगे। इसलिए अल्लाह ताला ने उन मुनाफिकीन की सिफतें कुरान मजीद के अंदर बयान कर दी हैं कि मुनाफिकीन तो हम तय नहीं कर सकते, पर इन सिफतों को हम देख सकते हैं। इन सिफतों को देख करके हमको एक अंदाजा हो सकता है कि मुनाफिक हमारे तबके में किस तरह के लोग हैं, कौन लोग हैं जो बज़ाहिर तो नाम उनके मुसलमानों जैसे होंगे, उनके नाम अरबी में होंगे, उनके नाम उर्दू में होंगे, उनके नाम फारसी में होंगे, पर उनका किरदार मुसलमानों वाला नहीं होगा। जो तबके में तो हमारे शामिल होंगे, कहलाने को तो मुसलमान कहलाएंगे, पर उनकी दोस्तियां, उनके ताल्लुकात, उनकी मोहब्बतें, उनकी वाबस्तगी काफिरों के साथ होगी। जो हर मुश्किल मरहले में आपको मुसलमानों के बजाय काफिरों के स्टेज पर दिखाई देंगे, जो हर मसले में आपको मुसलमानों के खिलाफ बोलते हुए दिखाई देंगे, हर सियासी शरी मसले में उनका बयान मुसलमानों के खिलाफ आएगा। उनके पास, उनके नाम तो मुसलमानों जैसे होंगे पर वो जो जबान बोल रहे होंगे वो मुसलमानों की जबान नहीं होगी। ऐसे लोग बहुत खतरनाक होते हैं। ये जितना नुकसान पहुंचा सकते हैं मुसलमानों को, काफिर नहीं पहुंचा सकता, खुला हुआ काफिर नहीं पहुंचा सकता। और जैसे जैसे कयामत का दौर करीब आएगा, मुआशरे के अंदर खैर खत्म होगा और शर का इजाफा होगा। तो जैसे हर तरह का शर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना खैर का जमाना था, इसके बावजूद उस जमाने में मुनाफिकीन की अच्छी खासी तादाद थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक से कहा गया कि अल्लाह के नबी की आराब में बहुत सारे लोग मुनाफिक हैं, मदीना के अंदर भी मुनाफिक हैं, ला तालमहुम, आप उनको नहीं पहचानते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात कही गई कि आप भी उनको नहीं पहचानते, नहनु नअलमहुम, हम उनको पहचानते हैं। तो जब खैरुल कुरून का दौर था तब मुनाफिकीन इतनी बड़ी तादाद में मौजूद थे, तो आप ये अंदाजा लगा सकते हैं। अब तो खैर आहिस्ता आहिस्ता, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जमाना दूर होता जा रहा है, खैर का जो लेवल है वो कम होता जा रहा है और शर का जो लेवल है वो बढ़ता जा रहा है। तो हम जिस दौर में जी रहे हैं ये तो इंतहा दर्जे के शर का दौर है। तो आप समझ सकते हैं कि ऐसे शर के दौर में किस किस किस्म के मुनाफिकीन हमारे माशरे के अंदर होंगे। मुनाफिक कोई एक किस्म के नहीं होते, मुनाफिक मुख्तलिफ किस्मों के होते हैं। तो आप ये महसूस कर सकते हैं कि जब खैर के दौर में मुनाफिकीन की इतनी बड़ी तादाद थी, उनका इतना अच्छा तनासुब था, तो जब खैर का दौर खत्म हो गया, खैरुल कुरून का दौर खत्म हो गया,
और हम अल्लाह के नबी सल्लम के दौर से दूर आ गए, जब शर अपनी उरूज को पहुंच रहा है, खैर जो है वो नीचे होता चला जा रहा है, ऐसे दौर में तो जाहिर सी बात है मुस्लिम तबके में मुनाफिकिन की तादाद बहुत ज्यादा होगी। इसलिए हमारी जो लड़ाई है वो दो तरफा है। एक लड़ाई वो है जो खुले हुए कुफार से है, उनके एतराजात हैं, उनके शुभात हैं, उनसे इल्मी भी लड़ाई है, उनसे जमीनी सतह की भी लड़ाई है, और एक जिहाद जो है वो अपने अंदर के अपने तबके में शामिल अपने लोगों में शामिल मुनाफिकीन से है। इनसे जो लड़ाई है ये फिरासत की लड़ाई है, ये जहानत की लड़ाई है, ये समझदारी की लड़ाई है, ये इल्म की लड़ाई है, ये इंटेलेक्चुअल लड़ाई है। या नबी जाहिदिल कुफार अल मुनाफिकीन, अल्लाह के नबी से कहा गया, अल्लाह के नबी आप काफिरों से जिहाद करिए और मुनाफिकों से जिहाद करिए। तो मुनाफिकों से जो जिहाद होता है वो तलवार का जिहाद तो नहीं होता, क्योंकि वो इस कलमा पढ़ने वाले अल्लाह के नबी ने अपने जमाने में जानने के बावजूद कि कौन कौन लोग मुनाफिक हैं, उन पर तलवार नहीं उठाई, उनको कत्ल नहीं किया। अल्लाह के नबी से कहा गया तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर मैं इनको कत्ल कर दूं तो लोग कहेंगे कि मोहम्मद अपने असहाब को कत्ल करता है। तो इनसे जो लड़ाई हुई वो तलवार की लड़ाई नहीं है, वो तीरो तफंग की लड़ाई नहीं है, वो नेजे और भाले की लड़ाई नहीं है, वो ताकत की लड़ाई नहीं है, वो फिरासत की लड़ाई है, वो इल्म की लड़ाई है, वो एक इंटेलेक्चुअल लड़ाई है। ये जो अंदर से हमला करेंगे, ये क्या करेंगे, ये दीन को बदनाम करने की कोशिश करेंगे, ये दीन को तब्दील करने की कोशिश करेंगे, ये दीन में बिदअतें ईजाद करना शुरू करेंगे, ये जो इस्लाम और कुफर के दरमियान एक लकीर है उस लकीर को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, ये मुसलमानों को कुफार की तरफ ले जाने की कोशिश करेंगे, ये मुसलमानों के दरमियान में कुफार का आलेकार होता है मुनाफिक। मुनाफिक होता क्या है, मुनाफिक कुफार का आदमी होता है जो मुसलमानों के दरमियान रह करके काफिरों का एजेंट होता है, वो काफिरों की पॉलिसी पर काम कर रहा होता है लेकिन वो होता मुसलमानों के अंदर है। तो ये जो छुपा दुश्मन होता है वो खुले दुश्मन से ज्यादा खतरनाक होता है। तो मुनाफिक की असल सिफत ये कि वो काफिरों का एजेंट होता है, वो काफिरों का आलेकार होता है, वो काफिरों की प्लानिंग पर काम कर रहा होता है लेकिन वो होता है मुसलमानों के दरमियान में। ऐसे लोगों को इसलिए इस्लाम ही नहीं, इस्लाम से पहले भी जो मजाहिब आए उनको ज्यादा खतरा बाहर के लोगों से नहीं हुआ, बाहर के लोगों ने उन दीन को ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाया। दीन को नुकसान पहुंचाने वाले असल में दीन के अंदर के लोग होते हैं। बिदअतें कोई काफिर ईजाद करके आपको दीन के अंदर दाखिल करके नहीं देता है, और ना काफिर की ईजाद की बिदअत आप कबूल करेंगे। ये बिदअतें जो दीन का चेहरा मस्क कर देती हैं, ये बिदअतें जो दीन को बदल करके रखती हैं, आती कहाँ से, ये अंदर के मुनाफिकीन होते हैं जो इन बिदअतों को ईजाद करके दीन के अंदर शामिल कर लेते हैं। इसलिए आप इस्लाम के इब्तदाई दौर से देखें, इस्लाम को बाहर की काफिर ताकतों ने उतना नुकसान नहीं पहुंचाया जितना नुकसान अंदर की मुनाफिक ताकतों ने पहुंचाया। अल्लाह के नबी सल्लम के जमाने से आप देख लें कि इतना जो कुरान मजीद में बार बार मुनाफिकीन का जिक्र आता है, बार बार उनकी इस्लाह की बात होती है, क्योंकि अंदर के लोग जितना ईजा अल्लाह के नबी सल्लम को जिंदगी में इनकी तरफ से पहुंचा है, जितनी परेशानियां इनकी तरफ से पहुंची हैं, जितना इहानत अल्लाह के नबी सल्लम की इन लोगों ने की है, काफिरों ने नहीं की है। ये बड़े खतरनाक किस्म के लोग हैं, लिहाजा इनसे बच करके रहना। बल्कि आदमी अपनी पर्सनल जिंदगी में भी जो जुल्वजहैन किस्म के लोग होते हैं, जिनके दो चेहरे होते हैं, आपसे मिलते हैं बड़ी मोहब्बत से मिलते हैं, बड़ा अपना खैर जाहिर करते हैं, लेकिन जब आपके पीठ पीछे होते हैं तो आपके खुले हुए दुश्मन बन जाते हैं। ये लोग आपकी जिंदगी में जितना आपको नुकसान पहुंचाते हैं, आपका खुला हुआ दुश्मन उतना नुकसान नहीं पहुंचा पाता, क्योंकि ऐसे शख्स के बारे में आप मामून हो जाते हैं, ऐसे शख्स को आप अमानतदार समझ करके उसके सामने खुल जाते हैं, ऐसे शख्स से आप एहतियात नहीं बरतते, ऐसे शख्स से आप खतरा महसूस नहीं करते, तो अपनी बहुत सारी चीजें उसके हवाले कर देते हैं ये सोच करके कि ये अमानतदार है, और धोखा वही खाता है जो किसी पे भरोसा करता है। जिस पर आप भरोसा नहीं करते वो आपको धोखा नहीं दे सकता, धोखा देता वो है जो जिस पर आप भरोसा करते हैं। तो ये वो लोग होते हैं जो पहले आपका भरोसा जीतते हैं, फिर आपका भरोसा जीतने के बाद आपको वो नुकसान पहुंचाते हैं कि आप जिंदगी भर नहीं खुल पाते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी ऐसे ही मुनाफिकीन का मामला था। अल्लाह के नबी के पास कुछ लोग आए, हम ईमान ले आए हैं, हमको कुछ सहाबा दीजिए जो हमारे कबीले में जा करके हमारे कबीले वालों की वो दीन सिखाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 के करीब गालिबन जो है वो अजल और कारा के का कबीला था, और वो वहाँ के लोग आए थे, तो अल्लाह ने गालिबन मुझे याद आ रही 70 ही है कि 70 अल्लाह के नबी सल्लम ने कारियों को कुरान सीखे हुए लोगों को जिनकी तरबियत अल्लाह के नबी ने की थी। और आप सोचिए कि ऐसे कारी और ऐसे उलमा पैदा करना कितनी मुश्किल बात होती है इस्लामिक सोसाइटी के अंदर। तो अल्लाह के नबी ने जिनको अपनी तरबियत में रख करके और उनको इल्म वाला बनाया था, दाई बनाया था, उनको उस्ताद बनाया था, उनके हवाले कर दिया, और उसके बाद रास्ते में जाकर के उन्होंने सबको कत्ल कर दिया।
ये क्यों हुआ? क्योंकि इन्होंने जबान से जो कहा था आमन्ना बिल्लाही व बिल्यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन, ये वही लोग थे जिन्होंने कहा कि हम जबान से ईमान लाए आखिरत पर अल्लाह के दिन पर, हालांकि वो ईमान वाले नहीं थे। अल्लाह के नबी को इतनी तकलीफ पहुंची, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई महीनों तक के इनके ऊपर क़ुनूत नाज़िला पढ़ते रहे, इनका नाम जो है वो गद्दारी में मशहूर हो गया। अल्लाह के नबी सल्लम इनका ये गद्दारी का इस्तियारा बन गया, गद्दारी की अलामत बन गई ये लोग। हर मौके पे आप देखें कि मदीना में अल्लाह के नबी सल्लम को बाहर के काफिलों से वो ईज़ा और तकलीफ नहीं पहुंची जो अंदर के मुनाफिकीन से पहुंची है। हज़रत आयशा पर तुहमत लगाने वाले ये लोग थे। अंसार और महाजरीन के दरमियान मुश्तकिल इनका काम यह था कि अंसार और महाजरीन के दरमियान किसी तरह से झगड़ा लगा या अंसार के आपस में कबीलों को लड़ा दें। औस व खज़रज के लोग जो थे, जो एक जमाने तक के लड़ते रहे थे और उसके बाद इस्लाम आने के बाद दोनों के दरमियान भाईचारा हो गया था, इनकी पूरी कोशिश होती थी कि किसी तरह से इनको लड़ा दें, या यहूदियों को मुसलमानों के खिलाफ भड़काना और खुदर पर्दा यहूदियों से ताल्लुकात रखना और यहूदियों को उभारना मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने के लिए और उन पर हमला करने के लिए, ये मुनाफिकीन काम था। आखिर तक ये जो है मुसलमानों के साथ नहीं रही, अंदर के गद्दार लोग हैं। मुनाफिक असल में गद्दार को कहते हैं, मुनाफिक धोखाबाज को कहते हैं, मुनाफिक कहते हैं जिसके दो चेहरे हों। अल्लाह के नबी ने इसलिए फरमाया कि शर्र नास, सबसे बदतरीन लोग वो हैं जो जुल्वजहैन होते हैं, दो चेहरे उनके होते हैं, याती हाउलाई भी वजही व याती हाउलाई भी वजही, एक चेहरा लेकर के इसके पास आता है, एक चेहरा लेकर के इसके पास जाता है। तो ये जुल्वजहैन जिस भी सोसाइटी में होंगे और जितनी बड़ी तादाद में होंगे, ये सोसाइटी के लिए भी खैर का बाइस नहीं हो सकते, ये सोसाइटी को नुकसान ही पहुंचाएंगे, ये मुस्लिम समाज को नुकसान पहुंचाएंगे, मुस्लिम तबके को नुकसान पहुंचाएंगे, ये दीन को नुकसान पहुंचाएंगे। तो इनसे बच करके रहना बहुत जरूरी है। इसलिए कुरान मजीद मौके मौके के साथ आप बदनी सूरतों में मुनाफिकीन का तज़किरा सुनेंगे, मुनाफिकीन की बातें सुनेंगे। अलग अलग तरह के मुनाफिक थे और ये पूरा तबका है जिसको कुरान एड्रेस करता है, जिनकी सिफात बयान करता है, जिनकी इसलाह करता है, जिनको डराया जाता है, ये पूरा तबका है। हम इसलिए ज़रा सा मुनाफिकीन के हवाले से तफसील देख रहे हैं क्योंकि ये कुरान का बहुत अहम तरीन मौजू है। हमने मुनाफिकीन की तारीफ क्या है वो देखी, निफाक कहते किसको ये हमने देखा और निफाक की किस्में क्या क्या होती हैं हमने देखी। फिर मुनाफिक की सिफात क्या होती हैं, पहली सिफत मुनाफिकीन की बयान की गई कि वो झूठे होते हैं, जबान से जो कह रहे होते हैं दिल में उनके वो नहीं होता, और ये सबसे बड़ा झूठ है। गरचे वो जबान से सच कह रहे हों लेकिन क्योंकि दिल उस सच्चाई पर उनके मुतमईन नहीं है तो उनकी जबान से निकलने वाला कलिमा असल में झूठा होता है। दूसरी सिफत कुरान मजीद में मुनाफिकीन की आयत में बयान हो रही है, युखादिउन अल्लाह वल्लज़ीन आमनु वमा यखदउन इल्ला अनफुसहुम वमा यशुरून, कि मुनाफिकीन वो हैं जो धोखा देते हैं अल्लाह को, धोखा देने की कोशिश करते हैं अल्लाह को, वल्लज़ीन आमनु और ईमान वालों को भी धोखा देने की कोशिश करते हैं, वमा यखदउन इल्ला अनफुसहुम, हालांकि वो नहीं धोखा दे रहे मगर अपने आप को, वमा यशुरून और उनको इसका शुऊर भी नहीं है, उनको इसका एहसास भी नहीं है। सबसे पहले तो खदा का लफ्ज आया, खदा का लफ्ज का मतलब होता है धोखा देना, युखादिउन धोखा देना। असल में धोखा किसको बोलते हैं, खदा किसको बोलते हैं, खदा का मतलब होता है किसी के सामने खैर का इजहार करना, भलाई का इजहार करना। खदा का असल मतलब होता है छुपाना, खदा का असल मतलब होता है छुपाना। इसीलिए जो है वो जो है बहुत सारे अरबी में ऐसे अल्फाज हैं जैसे दो नसें होती हैं गले के अंदर जो छुपी हुई होती हैं, उनको अखदान कहा जाता है क्योंकि वो छुपी हुई होती हैं। तो खिदा का मतलब असल में होता है छुपाना। तो छुपाने का मतलब क्या होता है, धोखा देने में छुपाना होता है कि आदमी जाहिर में खैर लोगों के सामने जाहिर करता होता है लेकिन बातिन में उसके शर होता है। धोखे में यही होता है ना कि आप बज़ाहिर जो है खुद को खैर खाह जाहिर कर रहा होता है, खुद को भलाई करने वाला जाहिर कर रहा होता है लेकिन उसके दिल में ये बात होती है कि मैं अपने जाहिर से चकमा दे करके लोगों को नुकसान पहुंचा सकूं। तो नुकसान पहुंचाने का एक तरीका तो ये है कि आदमी खुली दुश्मनी के साथ किसी को नुकसान पहुंचाए। मुनाफिकीन नुकसान खुल करके खुली दुश्मनी के साथ नहीं पहुंचाते। मुनाफिक क्या करता है, वो बज़ाहिर ये जाहिर कर रहा होता है कि मेरे लिए तुम्हारे, मेरी तरफ से तुम्हारे लिए खैर है और खैर का हवाला दे करके, खैर का चारा दिखा करके पहले सामने वाले को मुतमईन करता है, उसका भरोसा जीतता है, उसको मामून करता है और जब सामने वाला मुतमईन हो जाता है तो फिर वो अपने असली चेहरा अपना दिखाता है और फिर वो अपना नुकसान उसको पहुंचाता है। तो ये धोखा देना है, ये चकमा देना है और मुनाफिकीन की सिफत है कि वो धोखा देते हैं, वो चकमा देते हैं। इसलिए अरबी में बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं जैसे
जब एक गो जिसको कहते हैं जानवर, जब जब को भी जो है वो खास तौर पे कहा जाता है कि जब जो है वो अपनी धोखेबाजी के लिए मशहूर है। तो अखदा मिन जब अरबी में कहा जाता है लफ्ज, कि ये तो गो से भी ज्यादा धोखा देने वाला है। यानी गो जो होता है वो एक खास तरह का जानवर है, दब जिसको अरबी में कहा जाता है, अरब के लोग उसको खाते हैं बहुत सारे इलाकों में। वो थोड़ा सा मतलब छिपकली टाइप का होता है, लेकिन उससे थोड़ा बड़ा होता है। आपने वो मशहूर हदीस सुनी होगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि अल्लाह के नबी की दस्तरखान पे दब रखा गया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद नहीं फरमाया, कहा कि हम नहीं खाते हैं। गरचे अल्लाह के ने उसको हराम नहीं किया, लेकिन हिजाज के लोग जो है उसको नहीं खाते थे। तो वो जो है ना उसका सुराख होता है, तो वो क्या करता है, एक सुराख बना करके उसके अंदर दाखिल हो जाता है। और उसका एक दूसरा सुराख होता है जहां पर उसने हल्की सी मिट्टी की तह रखी हुई होती है। तो उसका शिकार करने वाला जब उसको पकड़ता है तो सुराख के अंदर दाखिल हो जाता है। अब शिकार करने वाला सोचता है कि इस सुराख से बाहर निकलेगा, लेकिन उसने दूसरी जगह एक सुराख किया होता है और सुराख के ऊपर हल्की सी मिट्टी की परत वो होती है, तो वो वाला सुराख दिखाई नहीं देता। और जब उसको भागना होता है तो निकल करके यहाँ से नहीं आता, बल्कि निकल करके वो दूसरे रास्ते से, जो हल्की सी मिट्टी की परत होती है उस मिट्टी की परत को खोद करके दूसरे रास्ते से निकल जाता है। तो मुनाफिक भी जो है ना उसका मामला यही होता है कि वो हमको ये लग रहा होता है कि हमारे साथ है, लेकिन वो हमेशा अपने लिए दूसरा रास्ता खोल करके रखता है हर हाल में। यानी वो आपके साथ उस वक्त तक होता है जब तक के वो फायदा हो रहा है आपसे, और जैसे ही आपके साथ रहने में उसको कोई कुर्बानी देने का मामला आता है, जैसे ही कोई खौफ के आसार आते हैं, जब साथ देने का वक्त आता है, तो उसने अपना एक दूसरा रास्ता काफिरों के साथ खोला हुआ होता है। तो मुनाफिक की सिफत में आप ये देखेंगे, और मैंने बताया था पिछले दर्स में भी कि वो जो दूसरा रास्ता होता है उसको नाफिका अरबी में कहा जाता है, यानी दूसरा रास्ता जाने का। तो आप देखेंगे कि मुनाफिकीन की सिफत में भी होता है कि एक रास्ता उनका मोमिन की तरफ है और एक रास्ता काफिरों की तरफ है। तो कभी इस रास्ते से आकर मोमिनों से कहेंगे हम ईमान लाए, कभी उस रास्ते से जाकर के यहूद और कुफ्फार के पास जाकर के कहेंगे कि हम तो तुम्हारे साथ हैं। तो ये मुनाफिकीन की सिफत होती है धोखा देना, वो धोखा देते हैं। इसलिए अरबी में जो है वो बहुत सारे अल्फाज इसी माना में, छुपाने के माना में आते हैं। अब अल्लाह ताला ने फरमाया युखादिउन अल्लाह, ये लोग अल्लाह ताला को धोखा देते हैं। थोड़ा सा एक, अगर आपने सर्फ की किताबें पढ़ी हैं तो आप ये समझ सकते होंगे कि ये जो है बाब होते हैं अरबी में। आप में से कोई मुझे बताएगा कि ये कौन सा बाब है? युखादिउन, युफाइलू नहीं, बाब जब हम बताते हैं ना तो मसदर बताना पड़ता है हमको, मसदर कौन सा है। नहीं, अभी तक के तो सही जवाब नहीं आया। फाला है, तो फाला से कौन सा बाब बनेगा? फाला युफाइलु। अगर आपको देखिए मैं बता देता हूँ आप हमको, नहीं जवाब आ रहे सही। बाब मुफाला, बाब मुफाला, मुकाबला, हाँ मुकाबला, मुताला, तो उसी से बना है मुखादा, मुफाला, ये बाब मुफाला इसको बोलते हैं। फाला युफाइलु मुफाला, खादा युखादियु मुखादा। तो अरबी में अलग अलग अबवाब होते हैं ना, इफाल, तफ़ील, मुफाला, तो इसी में से ये मुफाला, बाब मुफाला से बना है। तो बाब मुफाला से जो फेल बना होता है ना, उसके अंदर एक खास बात होती है मुशारकत की। थोड़ा सा ये अरब हमारे जो अरबी के तलबा हैं उनके लिए है, जो कुरानी अरबी वगैरह पढ़ रहे हैं, जो सर्फ थोड़ा सा बहुत जानते हैं, आप लोग भी समझेंगे, जो अरबी नहीं पढ़े हुए तो आपको भी समझ में आएगा। तो अरबी में ना अलग अलग अबवाब होते हैं। तो ये मुफाला का जवाब होता है ना, ये होता है मुकाबला के माने, इसमें मुशारकत होती है। जैसे हम कहते हैं कि खेल का मुकाबला, तो मुकाबले में क्या होता है, दो तरफ से लोग होते हैं ना मुकाबला, एक आदमी अपने आप से मुकाबला नहीं कर रहा होता है, मुशारकत इसके अंदर पाई जाती है, यानी दो लोग शरीक होते हैं उस चीज के अंदर। तो आमतौर पर आप देखेंगे कि मुफाला का जो बाब है उसमें दो तरफा फेल होता है, जैसे मुकाबला में दो लोग मुकाबला करते हैं, मुआनका बोलते हैं अरबी में, मुआनका में क्या होता है, गले मिलना, तो दो लोग गले मिलते हैं ना, एक आदमी अकेले गले नहीं मिल सकता। इसी तरह से इसे मुसाफा अरबी में बोलते हैं, मुसाफा में क्या होता है, सफ का मतलब होता है ये हाथ की हथेली, तो मुसाफा में क्या होता है, दो लोग एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं। तो बाब मुफाला के अंदर जो है ना शिरकत के माने पाए जाते हैं, यानी वो जो बाब मुफाला से जो अफाल आएंगे वो एक आदमी के नहीं होंगे, बल्कि एक से जायद लोग अगर किसी काम में शरीक हों तो उसको जो है बाब मुफाला से लाया जाता है। जैसे जो इन्वेस्टमेंट होता है, कारोबार होता है, जो जिसमें दो लोग शरीक होते हैं तो उसको मुजारबा कहा जाता है, कि दो लोग उसके अंदर शरीक हैं, अपना अपना पार्टनर अपना अपना हिस्सा दे करके पार्टनरशिप को जो है मुजारबा कहा जाता है। तो ऐसे बहुत सारे अल्फाज आपको मिलेंगे बाब मुफाला से जिसमें शिरकत के माने पाए जाते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने मुफाला के बाब से क्यों लेकर के आया शुरू में,
हालांकि आगे ही आप देखेंगे कि ये जो यखदाउन आया है ये मुफाला के बाप से नहीं है, ये बाप फतहा से है। तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन, यह बाप समिया से है ये, तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो यखदाउ, हाँ बाप फतहा से ही है। तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन बाप मुफाला क्यों लेकर के आया, शिरकत के माने उसके अंदर पाए जाते हैं, और यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो बाप फतहा से लेकर के आया है। उसका जवाब ये है, दो जवाब उसके हम दे सकते हैं। पहला है जवाब ये कि मुफाला का जो बाब है वो उसमें मुबालगा के माने पाए जाते हैं, यानी मुफाला में एक तो माना पाया जाता है शिरकत का, और शिरकत के अलावा कभी कभी मुफाला के बाब में मुबालगा के माने पाए जाते हैं, यानी हमको बोलना होता है कि बहुत कोशिश कर रहे हैं, तो हम कहेंगे कि युखादिउन, कि ये लोग ये अल्लाह ताला को धोखा देने की बहुत कोशिश कर रहे हैं, अपने हद तक की बहुत कोशिश कर रहे हैं कि हम धोखा दे लें। देखिए इसलिए बोलता हूँ ना कि आमतौर पे जो वर्ड टू वर्ड अरबी पढ़ने वाले होते हैं ना, वो इन बारीकियों को नहीं जानते, तो वो जो तर्जुमा कर रहे होते हैं वो तर्जुमा गलत हो जाता है। यहाँ पे मुखादा जो है वो सिर्फ धोखा देने के माने में नहीं आएगा, बल्कि धोखा देने की बहुत ज्यादा कोशिश करना, क्योंकि इसमें मुबालगा के माने पाए जा रहे हैं। तो बाब मुफाला ये मुबालगा पर दलालत करता है, इसके दो माने होते हैं, कभी ये मुकाबला के लिए आता है, कभी मुबालगा के लिए आता है। यहाँ पर उल्मा ने एक बात तो बेशतर उल्मा ने कही कि यहाँ पे मुबालगे के माने में आए, युखादिउन अल्लाह, वो बहुत ज्यादा कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह ताला को धोखा दे दें। कोशिश तो बहुत कर रहे हैं, गर्चे कामयाब ना हो रहे, लेकिन कोशिश अपने तौर पर बहुत कर रहे हैं। यानी आप देखेंगे ना कि मदीना के मुआशरे में ये बड़ा सरगर्म तबका था, ये दिन रात जो है ये अपनी कोशिशों में लगा रहता था, ये चुप नहीं बैठते थे, ये जो है मतलब अमन की हालत में भी अपनी फितने जारी हैं इनके, और खौफ की हालत में भी फितने जारी, तो ये अपने तौर पे तो बहुत कोशिशों में लगे रहते थे कि अल्लाह को और ईमान वालों को धोखा दें। तो इसमें सिर्फ धोखा अगर आप तर्जुमा करेंगे तर्जुमा सही नहीं होगा, धोखे के साथ मुबालगे का भी तर्जुमा करना पड़ेगा कि ये बहुत धोखा देने की कोशिश करते हैं अल्लाह को और जो लोग ईमान लेकर के, क्योंकि इसके अंदर मुबालगा का माना पाया जा रहा है, तो क्योंकि मुबालगा का माना पाया जा रहा है तो तर्जुमे में ऐसी बात आनी चाहिए कि ये अल्लाह ताला को बहुत धोखा देने की कोशिश करते हैं और जो ईमान लाने वाले हैं उनको भी धोखा देने की कोशिश करते हैं। दूसरा उलमा ने कहा है, देखिए ये इमाम अबू सऊद उनकी तफसीर अबू सऊद, उसमें भी उन्होंने कहा है कि अलमुफाला लिफादतिल मुबालगा फिल कैफिया, कि कैफियत में मुबालगे के लिए यहाँ पर मुफाला कहा गया, मुफाला का बाब लाया गया, और भी उलमा ने यही बात कही है। दूसरा ये कहा है कि अल्लाह ताला भी इनको धोखा दे रहे हैं, ये अल्लाह को धोखा देते हैं तो अल्लाह भी इनको धोखा दे रहे हैं, तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया भी है कि युखादिउन अल्लाह वहुवा खादिउहुम, कि ये अल्लाह को धोखा दे रहे हैं तो अल्लाह भी इनको धोखे में रखे हुए हैं, तो ये अल्लाह को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला इनका धोखा इन्हीं पे पलटा दे रहा है, इनको लग रहा है हम अल्लाह को धोखा दे रहे हैं हालांकि अल्लाह ताला इनको धोखे में रखे हुए हैं। तो मैंने बताया था ना कि बाबे मुफाला में मुशारकत के माने पाए जाते हैं, यानी अल्लाह को धोखा तो दे रहे हैं लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उल्टा इनको धोखा दे रहे हैं, यानी ये इनकी जंग धोखा देने की अल्लाह ताला से चल रही है, तो सुभान अल्लाह, अल्लाह को कौन धोखा दे सकता है। हाँ मकर हुआ मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, इन्होंने अपनी प्लानिंग की, अल्लाह ने अपनी प्लानिंग की, और अल्लाह ताला से बेहतर प्लान किसका हो सकता है। तो ये धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं अल्लाह को बहुत, एक माना तो ये है कि यहाँ पे मुकाबला, यहाँ मुबालगा के लिए मुफाला का सेगा मुबालगा के बाब से अल्लाह ताला लेकर गए, और दूसरा जवाब ये है कि ये क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के खिलाफ तदबीर करते हैं, अल्लाह ताला को धोखा देना चाहते हैं, अल्लाह ताला क्या करता है इनकी तदबीर इन्हीं पे पलटा दे रहा है, ये अल्लाह को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं और अल्लाह ताला उल्टा इनका धोखा इन पे पलटा दे रहा है। तो मैंने बताया था कि मुशारकत के माने पाए जाते हैं कि ये अल्लाह को धोखा दे रहे हैं और अल्लाह ताला इनका धोखा इन पर पलटा दे रहा है। तो ये जवाब तो कम मुफस्सिरीन ने दिया है, बेशतर लोगों ने कहा कि यहाँ पे युखादिउन जो है वो मुबालगे के लिए आया है कि वो बहुत अल्लाह को बड़ा धोखा देने की कोशिश करते हैं या बहुत धोखा देने की कोशिश करते हैं। वल्लदीना आमनु वमा यखदाउना इल्ला अन्फुसहुम। अब ये सवाल पैदा होता है कि ये अल्लाह ताला को धोखा कैसे दे सकते हैं, क्या कोई अल्लाह ताला को धोखा दे सकता है? इंसानों को तो चलो धोखा दिया जा सकता है, क्योंकि इंसान जो है वो जाहिर देख करके फैसला करता है, और कभी ऐसा होता है कि किसी बंदे के जाहिर को देख करके, उसके सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह को सुन करके, और उसकी बड़ी दाढ़ी देख करके, उसकी लंबी टोपी देख करके, हम बाज मरतबा किसी आदमी के बहकावे में आ जाते हैं और बाद में पता चलता है कि ये बंदा शरीफ नहीं था। तो इंसान तो धोखा खा सकता है, क्योंकि इंसान जो है वो सिर्फ जाहिर को देख रहा होता है, बातिन से वाकिफ नहीं होता, पर क्या अल्लाह ताला तो बातिन से भी वाकिफ है, तो कोई अल्लाह ताला को धोखा कैसे दे सकता है? अरब के यहाँ कलाम है, कहा जाता है मन खदअ मन ला युखदअ फइन्नमा यखदअ नफ्सहु, कि जो आदमी ऐसे शख्स को धोखा देना चाहे जो धोखा नहीं खाता,
तो होया कि वो अपने आप को धोखा दे रहे हैं। यानी बास चालाक लोग आपके साथ चालाकी करते हैं, वो समझ रहे हैं कि हमने इसको बेवकूफ बना दिया, लेकिन अगर आप उनसे ज्यादा चालाक हैं तो हकीकत में वो खुद बेवकूफ बन रहे होते हैं आपके हाथों। तो अल्लाह ताला तो जाहिर देख करके फैसला नहीं करता है, अल्लाह ताला को ये धोखा कैसे दे सकते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा, ये इसका माना ये है कि ये अपने आप में ये समझ रहे हैं कि हम अल्लाह ताला को धोखा दे रहे हैं, हालांकि अल्लाह ताला को ये धोखा नहीं दे सकते। इमाम कुर्तुबी ने इसलिए कहा, माना युखादिउन अल्लाह अन युखादिउनहु इंदा अनफुसिहिम व अला ज़न्निहिम, कि ये अल्लाह को धोखा देने का इसका मतलब नहीं कि वाकईतन अल्लाह ताला इनसे धोखा खा गया है, ये अल्लाह को धोखा दे रहे हैं अपने हिसाब से, अला अनफुसिहिम इंदा अनफुसिहिम इनके हिसाब से कि मैं अल्लाह ताला को धोखा दे रहा हूँ, वाला ज़न्निहिम और ये इन्होंने गुमान करके रखा हुआ है कि हम अल्लाह ताला को धोखा दे रहे हैं, हम बहुत चालाक हैं, हम इधर कलमा पढ़ने वालों के साथ भी कभी कभी खड़े रहते हैं और अपने यहूद दोस्तों के साथ भी खड़े रहते हैं, इनसे भी फायदा उठा रहे हैं, इनसे भी फायदा उठा रहे हैं, ये भी हमको अपना दोस्त समझ रहे हैं, यहूद भी हमको अपना दोस्त समझ रहे हैं, दोनों से फायदा उठा रहे हैं। इनको ये लगता है, इनकी नफ्स में ये है, इनके गुमान में ये है कि हम अल्लाह को धोखा दे रहे हैं, हालांकि अल्लाह ताला को धोखा नहीं दे सकते। तो अल्लाह ताला को धोखा दिया नहीं जा सकता, पर मुनाफिकीन इतने गबी होते हैं, इतने बेवकूफ होते हैं कि इनको लगता है हम अल्लाह ताला को भी धोखा दे देंगे। देखिए इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह ने जो है वो बड़ी अच्छी बात कही है, मुनाफिकीन वाकई ये समझते थे कि वो अल्लाह को धोखा दे सकते हैं। आप सोचिए कि इंसान जो आदमी अपने आप को इतना होशियार, यानी वो लोग अभी आगे बात आएगी ना कि इतना होशियार समझते थे अपने आप को कि जब इनसे कहा जाता था सहाबा की तरह ईमान लाओ तो कहते थे ये बेवकूफ लोग हैं। तो हमारे यहाँ मुंबई में जिनको कहता देड़ शियाना, तो जो आदमी बहुत ज्यादा अपने आप को होशियार समझने लगता है ना, वो बेवकूफी की इस हद तक चला जाता है बाज मरतबा कि वो ये समझ रहा होता है कि नामुमकिन चीज भी वो कर सकता है, वो समझता है कि वो अल्लाह को भी धोखा दे सकता है। तो हाफिज़ इब्ने कसीर रहमतुल्लाह फरमाते वला शक अन अल्लाह ताला ला युखादा, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को धोखा नहीं दिया जा सकता। फइन्नहुल आलिम बिस्सराइर वज़्ज़माइर, क्योंकि अल्लाह ताला तो पोशीदा और छुपी हुई चीजों को भी जानने वाला है। वलाकिन्नल मुनाफिकीन अन जहलिहिम व क़िल्लति इल्मिहिम व अक्लिहिम, लेकिन मुनाफिकीन अपनी जहालत की वजह से, अपने इल्म और अपनी अक्ल की किल्लत की वजह से, या तकीदून यकीदा रखते थे कि अन अमरहुम कमा राजा इंदन नास जरत अलैहिम अहकामु शरईयत ज़ाहिरन अहकामु शरईयत जरत अलैहिम अहकामु शरईयत ज़ाहिरन फकज़ालिका यकून हुक्मुहुम यौमल क़ियामति इंदल्लाह व अन अमरहुम यरूजु इंदहु, कि ये मुनाफिकीन ये समझते हैं कि जैसे दुनिया में उनका मामला चल गया, उन्होंने कलमा पढ़ दिया, अब क्योंकि कलमा पढ़ दिया तो उनका शुमार मुसलमान तबके में होने लगा, उन पर मुसलमानों के अहकाम जो है वो साबित होने लगे, मुसलमानों की तरह उनके साथ सलूक किया जाने लगा। तो वो ये समझते हैं कि जैसे हमने दुनिया में झूठा कलमा पढ़ करके, गलत ईमान जाहिर करके और अपनी कुफ्र निफाक को छुपा करके मुसलमानों को धोखा दे दिया और शरीयत के अहकाम उन पर लागू हुए, उनको मुसलमान समझा गया, मुसलमानों की तरह उनको ट्रीट किया गया, मुसलमान शरीयत के अहकाम जाहिर में उन पर लागू हुए, ये समझते हैं कि कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन को भी हम ऐसे धोखे में रखेंगे, कयामत के दिन भी ये चल जाएगा, कयामत के दिन भी अल्लाह ताला को झूठ बोल देंगे और पास हो जाएंगे, जैसे दुनिया में पास हो गए और हमको काफिरों जैसा सलूक नहीं किया गया, काफिरों के अहकाम हम पर नहीं लागू किए गए, तो आखिरत में भी अल्लाह ताला से झूठ बोल करके कामयाब हो जाएंगे। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया इनके बारे में कि कयामत के दिन अल्लाह ताला इनके बारे में फरमाते हैं, यौम यबअसुहुमुल्लाहु जमीअन वयहलिफून लहू कमा यहलिफून लकुम वयहसबून अन्नहुम अला शय अला इन्नहुम हुमुल काज़िबून, ये कयामत के दिन जब अल्लाह ताला इनको जिंदा करेगा, वयहलिफून लहू कमा यहलिफून लकुम, तो ये अल्लाह के सामने भी वैसे कस्में खाएंगे जैसे तुम्हारे सामने कस्में खाते हैं, दुनिया में तुम्हारे सामने झूठी कस्में खा करके तुमको धोखा देने की कोशिश करते, ये झूठ ऐसा इनकी आदत में सरायत कर गया कि कयामत के दिन जब आदमी जन्नत जहन्नम को अपनी आंखों के सामने देख लेगा, फरिश्ते देख लेगा, हश्र बरपा देख लेगा, मुर्दों को जिंदा होता हुआ देख लेगा, वहां भी झूठ की इनकी आदत नहीं जाएगी, वहां अल्लाह ताला के सामने खड़े होकर भी झूठी कसम खा रहे होंगे और सोचेंगे हम लगता है इससे कामयाब हो जाएंगे। वह सबून अन्नहुम अला शय, वो समझेंगे कि शायद उनका कोई है मजबूत दलीलें उन्होंने दे दी और अब कामयाब हो जाने वाले, अला इन्नहुम हुमुल काज़िबून, जान लो कि झूठे हैं। यानी ये अपनी दानिश में यही समझते हैं कि हम अल्लाह ताला को भी धोखा दे सकते हैं, तो दुनिया में भी सोच रहे हैं हम अल्लाह को धोखा दे रहे हैं और कयामत के दिन भी इसी जाम में रहेंगे कि हम चलो अल्लाह के सामने भी झूठी कस्में खा लें, वहां पर भी कामयाब हो जाएंगे। तो हमको बज़ाहिर ये लगता है ना कि अरे अल्लाह को कोई धोखा देने के लिए कैसे सोच सकता है, अल्लाह ताला तो गैब का इल्म रखता है। मुनाफिक जो है
उसकी आदतें झूठ की और धोखाबाजी की इतनी पुख्ता हो चुकी होती है कि उसको लगता है कि मैं पूरी दुनिया को धोखा दे सकता हूँ, हत्ता कि अल्लाह ताला को भी धोखा दे सकता हूँ। तो हम ये सोचते हैं और यकीन हमारा अकीदा है कि अल्लाह को भी धोखा नहीं दे सकता, पर इनके इल्म की किल्लत, इनकी जहालत की वजह से और गुनाह इनकी नफ्स में ऐसा सरायत कर गया है और इनकी तबीयत गुनाहों पर ऐसी पुख्ता हो गई है कि ये इस जो तरीका इन्होंने अहले ईमान और दुनिया वालों के साथ आजमाया, उनको लगता है कि वो अल्लाह ताला को भी धोखे में रख ले जाएंगे। ये इस हद तक है, आप सोचिए कि निफाक की बुराई इस हद तक की बुराई है कि बंदा इससे भी नहीं शर्माता कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन को कैसे धोखा दे देगा। भाई दुनिया में तो आदमी अगर अपना कोई करीबी होता है तो उसके बारे में सोचता है ना कि मैं इसको कैसे धोखा दे दूं। हाँ, हालांकि धोखेबाज होता है वो तो कहते हैं ना कि बाज लोग कहते हैं कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसको हमने ठगा नहीं, तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके लिए सगे को भी नहीं छोड़ते, वो अपने सगे सगों को भी धोखा दे देते हैं। लेकिन बहरहाल आदमी धोखेबाज भी होता है ना, तो कम से कम अपने और पराए का फर्क करता है। पर ये मुनाफिकीन धोखाबाजी इनके मिजाज में ऐसी सरायत कर गई है और धोखाबाजी इनके खून में ऐसी दौड़ रही है और इनकी फितरत और तबीयत का ऐसा हिस्सा बन गई है कि मरने के बाद कयामत में भी जिंदा होंगे तो इस सिफत से ही छुटकारा नहीं हासिल कर पाएंगे। यानी बाज आदतें ऐसी पुख्ता हो जाती हैं कि मतलब वो आदमी उनको छोड़ ही नहीं पाता, वो उनकी फितरत तबीयत और उनकी सरश्त का हिस्सा बन जाती है। तो ये धोखेबाजी ऐसे इनकी फितरत में लग गई है कि अल्लाह को सोच रहे हैं दुनिया में भी हम धोखा देंगे बल्कि इस जाम में रहेंगे, कयामत में भी अल्लाह ताला को धोखा दे ले जाएंगे। बाज़ उलमा ने एक और बात कही है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई अल्लाह को धोखा दे, तो उन्होंने कहा है यहाँ पे अल्लाह को धोखा देना नहीं मुराद है बल्कि ये अल्लाह के रसूल को धोखा देना मुराद है। तो जो ये सोचते हैं कि हम अल्लाह के रसूल को धोखा दे रहे हैं और अल्लाह के रसूल के को धोखा देने की कोशिश को कुरान मजीद ने अल्लाह को धोखा देने से ताबीर किया, यानी जो अल्लाह को धोखा दे रहे हैं, ऐसा नहीं कि इनके जहन में ये बात है, ये एक मुफस्सिरीन का एक कौल ये है कि ये अल्लाह ताला को तो धोखा नहीं दे सकते, इनको पता है कि अल्लाह ताला धोखे में नहीं आ सकता, पर ये रसूल को धोखा दे रहे हैं, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को धोखा दे रहे हैं। और रसूल का मामला क्योंकि बहुत बड़ा है, रसूल की अपनी कोई हैसियत नहीं होती है, रसूल की जो हैसियत होती है रिसालत वाली वो अल्लाह की तय की हुई हैसियत होती है। तो जैसे रसूल की इताअत अल्लाह की इताअत है, वमन युते रसूल फकद अता अल्लाह, जो रसूल की इताअत करेगा गोया कि उसने अल्लाह की इताअत की, वैसे ही रसूल को धोखा देना अल्लाह ताला को धोखा देना है। तो ये जो कहा अल्लाह ताला को धोखा दे रहे हैं, इसका मतलब ये रसूलुल्लाह को धोखा दे रहे हैं। और जो रसूल को धोखा दे, तो क्योंकि रसूल अल्लाह ताला का नायब है जमीन पर, रसूल जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम की का निफास करने के लिए दुनिया में भेजा गया है, रसूल जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी का नुमाइंदा है, अल्लाह ताला को की मर्जी को रिप्रेजेंट करने वाला है, अल्लाह ताला का रिप्रेजेंटेटिव है। तो जो अल्लाह के रसूल को धोखा दे रहा है गोया कि वो अल्लाह ताला को धोखा दे रहा है। तो मुफस्सिरीन ने एक बात ये भी कही है कि हाँ युखादिउन अल्लाह से मुराद युखादिउन रसूल अल्लाह है, या ये कि अल्लाह को धोखा तो दे नहीं सकते लेकिन ये रसूल को धोखा दे रहे हैं, तो रसूल को धोखा देना एक इनडायरेक्ट तरीके से अल्लाह ताला को धोखा दे रहे हैं, क्योंकि भाई रसूल को धोखा दे करके तुम रसूल का क्या बिगाड़ सकते हो। रसूल जो बातें बता रहे हैं वो उसकी अपनी थोड़ी ना है, रसूल जो दीन दे रहा है वो उसका अपना थोड़ी ना है, रसूल जो अहकाम नाफिस कर रहे हैं उसके अपने थोड़ी ना है, वो तो अल्लाह ताला के। तो तुम नमाज में सुस्ती बरतो, तुम ये सोचो कि हम जो है ईशा में नहीं जाएंगे तो अल्लाह के रसूल को पता नहीं चलेगा क्योंकि अंधेरा होता है, और फजर में नहीं पहुंचेंगे तो अल्लाह के रसूल को पता नहीं चलेगा क्योंकि अंधेरा होता है। हदीस में आता है ना असकलुस्सला के अलल मुनाफिक, दुनिया में सबसे मुश्किल नमाज, सबसे भारी नमाज मुनाफिक पे कौन सी होती है? ईशा और फजर की नमाज। क्यों भारी होती है? क्योंकि और वक्तों में तो उनको खौफ होता है कि अगर जहर असर और मगरिब में नहीं गए तो अल्लाह के रसूल को और मुसलमानों को पता चल जाएगा कि हम नमाज पढ़ने नहीं आए, पर ईशा में तो अंधेरा होता है, फजर में तो अंधेरा होता है, तो अगर हम नहीं भी गए तो किसी को पता थोड़ी चलेगा कि हम नहीं आए। तो ये गोया की समझते हैं हमने अल्लाह के रसूल को धोखा दे दिया, फजर में नहीं आया, ईशा में नहीं आया, अल्लाह के रसूल को पता ही नहीं चला। भाई नमाज किसके लिए पढ़ने जा रहे थे? नमाज तो अल्लाह के लिए पढ़नी है, तो अगर नमाज नहीं पढ़ी तो तुमने अल्लाह के रसूल को क्या धोखा दिया? गोया कि तुम अल्लाह ताला को धोखा देने की कोशिश कर रहे हो। हाँ, मुनाफिकीन की बहुत वाज़े अलामत ये बताई गई कि वो नमाज में सुस्ती बरतते हैं, और वो समाज में सुस्ती बरतने की वजह ये कि दिखाने के लिए नमाज पढ़ रहे हैं, तो जहां दिखाने का स्कोप नहीं होता वहां नमाज नहीं पढ़ते। इज़ा क़ामु इलस्सलाति क़ामु कुसाला युराऊन अन्नास, जब नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते हैं तो सुस्ती से खड़े होते हैं, लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ते हैं। الذين هم في صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون, जो नमाज में सुस्ती बरतते हैं और लोगों को दिखावे के लिए रियाकारी के तौर पे नमाज पढ़ते हैं। तो इनको लगता है मैंने
رسول اللہ کو دھوکہ دے دیا, ارے میں نے زبان سے اقرار کر دیا, اللہ کے رسول کو یقین آ گیا کہ ہم ایمان والے. بھائی اللہ کے رسول کو کیا دھوکہ دو گے, تمہارے ایمان کا اللہ کے رسول کیا کریں گے؟ تم ایمان لاؤ یا نہ لاؤ اس سے اللہ کے رسول کو کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ تمہارے ایمان کا اللہ کے رسول کچھ نہیں کرنے والے. تم جھوٹا ایمان کا دعویٰ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ نہیں دے سکتے. تم دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہو اللہ کو, اور اللہ رب العالمین اللہ کے رسول دلوں کے حالات نہیں جانتے. ہو سکتا ہے کوئی آدمی اللہ کے نبی کے سامنے جھوٹی بات کہے, اللہ کے رسول اس کو پہچان نہ پائے, پر اللہ کے سامنے کسی کا جھوٹ نہیں دکھنے والا. بہت سارے منافقین ایسے تھے, اللہ نے جب خود کہہ دیا قرآن مجید کے اندر لا تعلمہم, بہت سارے منافقین ہیں جن کو اللہ کے نبی نہیں پہچانتے, بہت ساروں کو اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا, ان کے پردے اٹھا دیے, ان کے راز کھول دیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, اور اللہ کے رسول نے پہچان لیا کہ وہ منافق ہیں. اور بہت سارے منافق تھے ان کو اللہ کے رسول نے نہیں پہچانا. تو یہ رسول کو جو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہو, یہ رسول کو دھوکہ دینا نہیں ہے, یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دینا ہے, کیونکہ رسول اللہ تعالیٰ کے نمائندہ ہیں, اور کسی کے نمائندہ کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے گویا کہ وہ اللہ کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے. تو جیسے رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے, ویسے رسول کو دھوکہ دینا اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دینا ہے. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ تم اللہ کو دھوکہ دے رہے ہو اور ایمان والوں کو دھوکہ دے رہے ہو. اچھا, اب اس سے ایک بات ہم کو یہ بھی سمجھ میں کہ منافقین کا جرم ڈبل ہے. جو عام کافر ہے وہ تو صرف اس نے کفر کیا, ایک ہی جرم ہے اس کا, یہ منافق جو ہے وہ ڈبل جرم کر رہے ہیں, دو گنا اس کا جرم ہے. ایک تو اس نے کفر کیا, یعنی اس کے دل کے اندر کفر ہے, دوسرا اس نے ایمان کا دعویٰ کر کے مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کی. تو زبان سے ایمان کا اقرار کر لینے سے کفر کا جرم کم نہیں ہوا, بلکہ جرم اور بڑھ گیا. کسی کو نہیں لگنا چاہیے کہ چلو ایمان کی تین چیزیں ہیں, تین درجات ہیں, دل میں تصدیق کرنا, زبان سے اقرار کرنا اور عمل کرنا. تو کم از کم اس نے زبان سے اقرار کر لیا ہے تو اس کا درجہ تھوڑا سا اوپر ہو گیا عام کافروں سے. نہیں, یہ زبان سے جھوٹا اقرار اصل میں ڈبل جرم ہو گیا. ایک تو اس نے گناہ کیا کفر کا, اپنے دل میں کفر چھپا کے رکھا ہوا ہے, ایک گناہ تو یہ اس نے کیا, اور پھر کفر کرنے کے بعد جھوٹے ایمان کا اظہار کیا. دل میں اس کے کفر ہے اور زبان سے ایمان کا اظہار کر رہا ہے, تو ڈبل جرم ہو گیا, اس لیے ان کو ڈبل سزا ملے گی. آگے بات آئے گی کہ ان کو وہ عذاب العظیم بھی ملے گا اور عذاب العلیم بھی ملے گا. ان کے لیے ڈبل جرم ہے, جو کافروں کے بارے میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے عظیم عذاب تیار کر کے رکھا ہے, وہ بھی ملے گا, ان کے لیے ڈبل عذاب ہے. اس لیے اللہ فرمائے ان المنافقین فی الدرک اسفل من النار, منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے. ساتواں نقطہ اس آیت کے بارے میں ہے کہ قرآن مجید کا ایک اصول ہے کہ آپ کوئی بھی برا کام کریں گے اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہو سکتا. آپ دھوکہ دیں اور آپ سوچیں میں دھوکہ دے کر کے کامیاب ہو جاؤں گا, اس کے نتیجے میں مجھ کو خیر ملے گا, اس کے نتیجے میں میں فائدے میں رہوں گا, ایسا نہیں ہو سکتا. برے عمل کا برا نتیجہ اصول ہے اللہ تعالیٰ کا, اللہ نے یہ دنیا کے اندر اصول ہی بنایا ہے. آپ پانی پئیں گے آپ کی پیاس بجھے گی, آپ کھانا کھائیں گے آپ کی بھوک مٹے گی, آپ آگ میں ہاتھ ڈال دیں گے آپ کا ہاتھ جلے گا. ہر برے کام کا نتیجہ برا ہی ہوتا ہے, برے کام کا نتیجہ اچھا نہیں ہوتا. تو تم مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہو, دھوکہ دے کر کے کامیاب کبھی نہیں ہو سکتے. کوئی دھوکہ دینے والا کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. کبھی کبھی آپ کے ذہن میں کبھی بھی آئے کہ میں دھوکہ دے کر کے کامیاب ہو لوں گا, آپ اللہ تعالیٰ کی سنت اس کا مطلب نہیں جانتے. دھوکہ دے کر کے کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا. اللہ نے فرمایا ولا یہی کل مکرو سی اللہ بھی حلی, دیکھیے آیت میں پوری نہیں لکھ سکا, ولا یہی کو مکر سی اللہ بھی آنی, کہ جو برا مکر ہوتا ہے, بری سازشیں ہوتی ہیں, وہ لوٹ کر کے سازش کرنے والے ہی کی طرف چلی جاتی ہیں. جو کسی کے لیے کنواں کھودتا ہے خود اس میں جا کر کے گرتا ہے, یہ اللہ کا اصول ہے. تو تم اللہ کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہو. وما یخدعون الا انفسهم, لیکن تم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو. یہ دھوکہ دے کر کے تم ایمان والے کا تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے, رسول اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے, اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. اللہ تو اپنے بندوں کی حفاظت کرنے والا ہے. تم کو لگتا ہے کہ رسول اللہ تمہاری سازشوں کے نتیجے میں نقصان پہنچ جائیں گے, اللہ تعالیٰ نے تمہارے سارے راز اپنے نبی پر کھول دیے, تم کچھ نہیں کر سکتے ہو, نہ تم ایمان والوں کو نقصان پہنچا سکتے ہو. لفظ ایک ایک شخص سے گرچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ واقف نہ ہو کہ وہ منافق ہیں, لیکن منافقوں کی سازشوں سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو واقف کر دیا. تو ان کی سازشیں وقتی طور پہ تکلیف کا سبب تو بنی اللہ اس کے رسول کے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے لیے, لیکن نتیجہ مسلمانوں ہی کے حق پہ آیا. اللہ تعالیٰ نے ان کی سازشوں کے پول کھول دیے اپنے نبی کے سامنے اور مومنوں کے سامنے, اور ان کی سازشوں کا اہل ایمان نے پہچان لیا. نقصان کس کا ہوا؟ نقصان تمہارا ہوا, تمہارا نقصان ہوا, تم اپنے آپ کو نقصان سے نہیں بچا پائے. تو وما یخدعون الا انفسهم, اصل میں تم دھوکے میں ہو. تم کو لگ رہا ہے ہم بہت چالاک ہیں, ہم بہت ہوشیار ہیں, تم دھوکے میں ہو. اللہ کے رسول کو کوئی دھوکہ تم سے نہیں ہوا, مومنوں کو کوئی نقصان تم سے نہیں ہوا,
तुम्हारी बुरी साजिशें पलट करके तुम्हारे पास आई। साजिश करने वालों को ये बात समझनी चाहिए कि साजिश आखिरकार पलट करके साजिश करने वाले को ही नुकसान पहुंचाती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने मासूम अपने बेकसूर बंदों के साथ खड़ा हुआ होता है। देखिए और क्या फरमाया अल्लाह ताला ने कि वमा यखदऊना इल्ला अनफुसहुम वमा यशुरून, कि ये तो अपने आप ही को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये अपने आप ही को धोखे में रखे हुए हैं, ये खुद को धोखा दे रहे हैं। वमा यशुरून, और इनको इस बात का शुरूर नहीं है, इनको इस बात का एहसास नहीं है। यशुरून का मतलब क्या होता है? यशुरून असल में कहते हैं किसी चीज को महसूस करने को, यानी शुरूर एक होता है यालमून जानना, जानने का ताल्लुक जो है वो कुछ चीजें होती है जो हम महसूस करते हैं, है ना, जो हमारे एहसासात हिस्से एहसासात होते हैं, यानी किसी चीज को देख करके छू करके चेक करके सुन करके महसूस करना उसको हम कहते हैं। और एक होता है किसी चीज को जानना, इस्तेदलाल करके किसी चीज का इल्म हासिल करना। तो यालमून जो है वो एहसास के लिए भी आता है, और जो चीजें हम अकल से मालूम कर लेते हैं, यानी किसी चीज को मैंने छू करके मालूम कर लिया कि ये गर्म है तो इसके लिए भी इल्म का लफ्ज आएगा, और कुछ चीजें मैंने लॉजिक के जरिए से मालूम की, वो मैं महसूस नहीं कर रहा हूँ लेकिन लॉजिक के जरिए से मैंने मालूम कर लिया, तो उसके लिए भी आलमुन का लफ्ज आएगा। अल्लाह ने यालमुन नहीं फरमाया, अल्लाह ने यशुरून फरमाया। तो शुरूर का मतलब होता है किसी चीज को महसूस करना, यालमुन बड़ी चीज होती है, शुरूर वो चीजें जो महसूसात में होती है, जिनको देखा जा सकता है, जिसको आसानी से समझा जा सकता है, जिसको महसूस किया जा सकता है। इनको समझना चाहिए कि इनकी दुश्मनी का, इनके धोखे का नतीजा इन्हीं पर पलट करके आ रहा है। वमा यशुरून, लेकिन ये नहीं समझ पा रहे, इनके समझ में नहीं आ रहा कि मारी हमारा धोखा पलट करके हम ही पर आ रहा है। ये एक तरह से उनकी गबावत बताई गई है कि इनकी आंखों के सामने इनका नुकसान हो रहा है लेकिन इनको दिखाई नहीं दे रहा, ये बहुत बड़े नुकसान में पड़े हुए, इनका इनकी दुनिया भी जाया हो रही, इनकी आखिरत भी जाया हो रही है, लेकिन इनकी आंखों पर ऐसा पर्दा पड़ा हुआ है कि इनको समझ में नहीं आ रहा कि ये जो सारी साजिशें हम कर रहे हैं इसमें हम अहले ईमान को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा पा रहे, उल्टा नुकसान हम ही को हो रहा है। ये बहुत आसान बज रहे हैं इसको, यशुरून यानी यशुरून यालमून से आसान चीज होती है कि किसी चीज को महसूस करना बहुत आसान होता है, बाज मरतबा किसी चीज लॉजिक लगा करके किसी चीज को मालूम करना मुश्किल होता है, लेकिन जो चीज हमारी आंखों के सामने होती है उनको देखना और महसूस करना आसान होता है। इतनी आसानी के बावजूद ये अपनी नुकसान नहीं अपना नुकसान नहीं देख पा रहे, यानी यालमून के बजाय यशुरून कहने में एक माना ये पैदा हो गया कि महसूस चीजों को जानना ज्यादा आसान होता है। तो इनके मकर की बुराई बहुत वाजे है, इनको दिखाई देनी चाहिए लेकिन ये दिख नहीं पा रहे क्योंकि इनकी आंखों पे पर्दा पड़ा हुआ है। अच्छा, इनका नुकसान क्या है? इनका नुकसान ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, यानी अल्लाह ने फरमाया कि वमा यख्तऊना इल्ला अनफुसहुम, कि ये अपने आप ही को धोखा दे रहे हैं। तो अपने आप को धोखा देने का मतलब क्या होता है? अपने आप को धोखा देने का मतलब ये होता है कि इनको ये लग रहा है कि ये जो हम चालाकी दिखा रहे हैं मुसलमानों के साथ, इस जबान से ईमान का इकरार करके दरपर्दा मुसलमानों के दुश्मनों के साथ हमारे ताल्लुकात हैं, इनको लग रहा है कि इसमें हमारा फायदा है, लेकिन इनका फायदा नहीं है, इनका नुकसान है। क्या नुकसान है? नुकसान ये कि अव्वलन तो ये समझ रहे हैं कि हम इससे दुनिया कमा लेंगे, दुनिया में हमारा नाम हो जाएगा, दुनिया में हमारे पास मालो दौलत आ जाएगी, लेकिन दुनिया भी इनको नहीं मिली, दुनिया भी इनके हाथ से गई, और उसके बाद आखिरत में तो इनका नुकसान है ही, असल नुकसान तो आखिरत का नुकसान है। लेकिन मुनाफिक क्या सोचता है कि मैं मुसलमानों की तरह कुर्बानी क्यों दूं अपनी दुनिया की, अपनी जान की, अपने माल की, अपनी इज्जत की? उनको लगता था कि सहाबे कराम बेवकूफ हैं, ये दीन के लिए अपना घर बार छोड़ करके मुहाजिरीन आ गए, ये अंसार हैं, ये दीन के लिए अपना सब कुछ इन्होंने मुहाजिरीन के सुपुर्द कर दिया है। तो उनको ये लगता था कि ये तो बहुत बेवकूफ़ी वाली बात है, उनको लगता था हम बहुत होशियार हैं कि हमने इसे मुसलमानों से ताल्लुकात बना करके रखे, इनसे भी फायदा उठा रहे हैं, और बदले में जो है वो यहूदियों से और मुशरिकीन मक्का से भी ताल्लुकात है तो उनसे भी फायदा उठा रहे हैं। तो उनको ये लगता था कि हम बहुत फायदे में हैं, हालांकि वो फायदे में नहीं है, ना दुनिया में उनका फायदा हुआ ना आखिरत उनका फायदा हुआ। अगर ये ईमान ले आते तो आज इनके नाम के आगे हम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पढ़ते, है ना, इनको दुआएं देते, ईमान ले आते तो कितना बड़ा फायदा इनको होता, कितना बड़ा मौका इनको मिला था अपना मकाम दुनिया और आखिरत में बुलंद करने का। ये अपने ईमान के जरिए से ये मुनाफिकीन बड़े बड़े सहाबा के दर्जे पे जा सकते थे, ये साद इब्ने मुआज़ के दर्जे पे जा सकते थे, ये साद इब्ने उबादा के दर्जे पे जा सकते थे, या अबू ज़र अंसारी के दर्जे पे जा सकते थे, इनको बड़ा मकाम मिल सकता था अगर ये ईमान ले आते। लेकिन ये बदनसीब लोग, इन्होंने समझा कि हम बहुत चालाक हैं,
हम नबी को भी धोखा देंगे और यहूदियों के साथ भी अपने ताल्लुकात बना करके रखेंगे। तो इस चक्कर में ना इनको दुनिया मिली ना आखिरत मिली, ये दुनिया के थोड़े से फायदे के लिए दुनिया से भी हाथ धो बैठे, यानी मुसलमानों को तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फतेहयाबी अता फरमाई। इनको लग रहा था कि हम कुफ्र का रास्ता इख्तियार करके दुनिया में कामयाब होंगे और ये जो ईमान के रास्ते पे लोग चल रहे हैं इनके लिए नाकामी लिखी हुई है, लेकिन सहाबा किराम ने ईमान ही के रास्ते पर दुनिया में भी कामयाबी हासिल की। मक्का के वो लोग जो मुसलमानों के दुश्मन थे, अल्लाह ताला ने 8 साल के मुख्तसर अरसे में उस मक्का पे फतेहयाब कर दिया मुसलमानों को। फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता पूरे अरब पे मुसलमानों को गलबा हासिल हो गया और माले गनीमत से मुसलमानों का बैतुल माल भर गया। तो दुनिया भी अल्लाह ताला ने ऐसे नवाजी, दुनिया में माल भी अल्लाह ने दिया, इज्जत भी अल्लाह ताला ने दी, इतनी इज्जत दी कि आज भी हम सहाबा किराम का नाम लेते हैं तो मोहब्बतों से नाम लेते हैं, उनके सामने उनके नाम के साथ दुआ करते हैं। तो दुनिया में भी सहाबा किराम कामयाब हो गए। यही दुनिया थी ना जिसको हासिल करने के लिए और जिसकी लालच में इन्होंने निफाक का रास्ता अख्तियार किया था। निफाक के रास्ते पर उनको दुनिया नहीं मिली, ईमान के रास्ते पर सहाबा किराम को दुनिया भी मिल गई और फिर आखिरत में तो उनका मकाम ही कितना बुलंद होगा। और ये मुनाफिकीन जो ये सोचते थे कि हम निफाक के रास्ते से खूब फायदा हासिल कर लेंगे, तो दुनिया से भी ये महरूम रहे और आखिरत में तो बहरहाल इनके लिए अल्लाह ने दर्दनाक अज़ाब रखा ही है। तो ये कितना बड़ा उनका नुकसान हो गया कि दुनिया में थोड़ी सी शोहरत के लिए, दुनिया में थोड़े से मकाम के लिए मुसलमानों से हसद में मुब्तला हो गए। अब्दुल्लाह इब्न उबई क्या था, अब्दुल्लाह इब्न उबई का मसला ये था कि इसको मुसलमान उसको जो है औस और खज़रज के लोगों ने अपना सरदार मान लिया था और इसकी ताजपोशी होने वाली थी। इतने में अल्लाह के नबी की बेइज्जत हो गई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके आ गए और फिर इसको छोड़ करके मुसलमानों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी और हाकिम मान लिया। उसको ये हसद था कि मेरा जो मकाम है वो छूट गया मुझसे, मुझको जो मरतबा मिलने वाला था छूट गया। हालांकि वो थोड़ी सी होशियारी दिखाता, अगर उसके अंदर अक्ल होती तो वो ये सोचता कि मैं नबी पर ईमान लेकर क्या हूँ, और नबी पर ईमान से जो मकाम उसको मिल सकता है वो किसी बादशाह को भी नसीब नहीं है। उसको अपने बादशाहत के जाने का ऐसा गम हुआ कि उस बादशाहत के गम में उसने ईमान की दौलत को भी पैरों से ठुकरा दिया। हालांकि ईमान की दौलत के सामने बादशाहत कुछ भी नहीं थी उसके लिए। तो ये नुकसान उनका क्या हुआ कि दुनिया में भी इनके लिए फजीहत है, दुनिया में इनके लिए बर्बादी है। आज अब्दुल्लाह इब्न उबई का नाम लेकर के कोई रजी अल्लाह तआला अन्हु नहीं कहता, हालांकि अगर वो ईमान ले आता तो आज वो हमारी दुआओं का मुस्तहिक ठहरता और आखिरत में तो अल्लाह ताला ने उनके लिए अजाब रखा ही है। समझ में आ रही है बातें? अच्छा, इस आयत में देखिए कि अहले ईमान की शान कितनी जबरदस्त बयान हुई। अल्लाह ताला फरमा रहे युखादिउने, आयत में ऊपर से ले आता हूँ फिर से नीचे। ये बड़ा प्यारा नुक्ता है इस आयत के मुताल्लिक, युखादिउनल्लाह वल्लज़ीन आमनू। आयत पे जरा और करें, हाँ ये अगर मैं तफसीर आप पढ़ रहे हो ना तो कोशिश ये किया करें कि मैं यहाँ पे पढ़ाता हूँ, नोट्स तो आपके सामने होती है, कुरान आपके सामने खुला रहे, ताकि आप जब कुरान भी तिलावत करें तो जो नुक्ते मैं बता रहा हूँ ना वो आपके जहन में रहे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं कभी कभी एक और करता हूँ कि उस्ताद होना जो है वो कितने बड़े शर्फ की बात है कि कभी हम कुरान पढ़ रहे होते हैं और कोई आयत नज़र से गुजरती है और किसी उस्ताद ने कोई नुक्ता बयान किया हुआ होता है तो कुरान की आयत पढ़ते हुए वो उस्ताद जहन में आ जाते हैं, तो दिल से उनके लिए दुआ निकलती है कि भाई ये आयत हम पढ़ते हुए क्लास में फला तारीख फला जो है वक्त पर शेख ने ये रुकता आयत के मुतालिक बयान किया था। तो वो जब कुरान आप तफसीर पढ़ने का सही तरीका ये है कि आपके सामने कुरान खुला हुआ होना चाहिए। ये तो समझिए अब जूम पे मैं क्योंकि पढ़ा रहा हूँ तो कुछ नोट्स आप लोगों के सामने रखने पड़ते हैं, वरना मुझको खुद ज्यादा कंफर्टेबल मैं इस बात पे रहता हूँ कि मेरे सामने कुरान का नुस्खा रहे। वो मतलब ये एहसास ही नहीं पैदा होता है कि तफसीर हो रही है, तफसीर उसमें ही ज्यादा मजा आता है जब आपके सामने कुरान खुला हुआ हो। बहरहाल तो आप लोग कुरान खोल करके सामने रखा करें जब तफसीर पढ़े, उससे आपको जो है वो ज्यादा आपके जहन में बैठेंगी बातें। तो मैं ये बता रहा हूँ ये आयत इस पे गौर करें, युखादिउनल्लाह वल्लज़ीन आमनू, ये अल्लाह को धोखा दे रहे हैं और जो अल्लाह के साथ जो अल्लाह पर ईमान लाए उनको धोखा दे रहे हैं। ये जरा सा आप देखें कितने बड़े शर्फ की बात है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान वालों का जिक्र अपने बात किया है और अल्लाह ताला ने ईमान वालों को अपने साथ जोड़ दिया है। वाव को वाव आतिफा बोलते हैं ना, अत्फ वाला वाव, तो वाव अत्फ के जरिए से अल्लाह ताला ने ईमान वालों को अपने साथ जोड़ दिया है। यानी दुनिया में कुफ्र व शिर्क की जो और हक और बातिल की जो जंग चल रही है उसमें ईमान वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ हैं। दुनिया में दो पार्टी है ना, एक तरफ हक की पार्टी एक तरफ बातिल की पार्टी है। तो मुसलमान ईमान वाले ये इनका शर्फ है कि अल्लाह ताला ने मोमिनीन के महाज को अपना महाज करार दिया है कि एक तरफ दुश्मन है अल्लाह के और दूसरी तरफ दोस्त हैं अल्लाह के। तो ईमान वाले कौन है? अल्लाह के दोस्त हैं। अल्लाह ने ईमान वालों को खुद के साथ ईमान वालों को जोड़ा है। अल्लाह ईमान वालों का वली है,
अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ईमान वाले अल्लाह ताला की पार्टी के लोग हैं, अल्लाह ताला की फौज के लोग हैं, अल्लाह ताला की हिज्ब हैं। अल्लाह इन हिज्बल्लाहि हुमुल गालिबून, जान लो कि अल्लाह ताला ही का जो अल्लाह की फौज है वही कामयाब होकर के रहेगी। तो ये जो हक व बातिल की जंग चल रही है, इसमें अहले ईमान अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ है और अल्लाह ताला अहले ईमान की तरफ है। यानी ये जो अल्लाह ताला ने जोड़ा ना कि अल्लाह को धोखा दे रहे और ईमान वालों को धोखा दे रहे, तो गोया कि ईमान वालों को धोखा देना अल्लाह ताला को धोखा देने के मुतरादिफ है। अल्लाह ताला ईमान वालों को धोखा देना अल्लाह ताला को धोखा देना है, यानी अल्लाह ताला ईमान वालों की तरफ है। समझ नहीं, जरा सा ये थोड़ा सा बारीक नुकता है, लेकिन अगर आप उसको गौर करेंगे तो एक बड़ा लुत्फ आप महसूस करेंगे कि अहले ईमान जब ये आयत नाजिल हो रही होगी मुनाफिकीन के खिलाफ, तो आप सोचिए ना यहाँ पे अल्लाह ताला किसके किसके लिए किसकी किसके दिफा में बात कर रहे हैं, किसके बिहाफ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन बात कर रहे हैं, ये किनकी तरफ से अल्लाह ताला बात कर रहे हैं, ये ईमान वालों की तरफ से अल्लाह ताला बात कर रहे हैं कि ईमान वालों को धोखा दे रहे हैं मुनाफिकीन और अल्लाह ताला को धोखा दे रहे हैं। तो अल्लाह ताला और ईमान वाले ये एक तरफ है, एक साइड है, एक महाज पर है, और मुनाफिकीन काफिरीन मुशरिकीन ये दूसरी साइड पर है। तो अहले ईमान का जो महाज है वो अल्लाह ताला का महाज है, ये अल्लाह ताला इनकी तरफ है, ये अल्लाह ताला इनका वली है, अल्लाह ताला इनका साथी है, ये अल्लाह वाले लोग हैं, ये अल्लाह के वली है, अल्लाह इनका वली है। तो अहले ईमान शान का भी बयान हुआ है कि अल्लाह ताला ने अहले ईमान को अपने साथ रखा है, अपने साथ जोड़ दिया है, और मुनाफिकीन को अपोजिट साइड में रखा है, काफिर और मुनाफिक अपोजिशन में है, और गोया की अल्लाह ताला की और ईमान वालों की एक अलायंस बन गई है। दो अलायंस है, दुनिया में दो ही तरह की अलायंस हमेशा होती है, एक हक की अलायंस और एक बातिल की अलायंस। तो जो काफिरों की अलायंस है उसमें काफिर हैं, उसमें मुनाफिक हैं, उसमें अहले किताब हैं, उसमें मुशरिकीन हैं, वो उनकी अलायंस है, जिसको कहा जाता है अल-कुफ्रु मिल्लतुन वाहिदा, कुफ्र जो है वो एक मिल्लत है, और ये हक की अलायंस है, हक की अलायंस में ईमान वाले और ईमान वालों के साथ अल्लाह है, ईमान वालों के साथ अल्लाह है। ये बहुत बड़ी बात है, यानी वो जो हजरत उमर ही थे ना जिन्होंने वो नारा लगाया था, कि जब अबू सुफियान ने नारा लगाया कि लना उज्जा वला उज्जा लकुम, कि हमारे पास तो उज्जा है तुम्हारे पास कोई उज्जा नहीं है, जब नारा लगाया गया उहद के मौके पे कि हमारे पास उज्जा देवी है तुम्हारे पास कोई देवी ही नहीं है, तुम्हारे पास तो पूजने के लिए कोई बुती नहीं है, उन्होंने घमंड किया शिर्क पर, तो अल्लाह के नबी ने हजरत उमर से कहा कि तुम बताओ अल्लाह मौलाना वला मौला लकुम, अल्लाह हमारा मौला है तुम्हारा कोई मौला नहीं, तुम्हारा मौला शैतान हमारा मौला अल्लाह। दुनिया में दो पार्टी, अल्लाह की पार्टी शैतान की पार्टी, अहले ईमान अल्लाह की पार्टी के लोग हैं, अल्लाह ताला के अलायंस में शामिल हैं, अल्लाह ताला के वली हैं ये। तो अपने आप अपने साथ अहले ईमान को जोड़ करके अल्लाह ताला ने अहले ईमान की शान को बुलंद कर दिया है। अल्लाह अल्लाह यखादिउन अल्लाह वल्लज़ीन आमनू, गोया कि अल्लाह और ईमान वाले ये इनका अपना एक अलग महाज है जो मुनाफिकीन के मुखालिफ है। तो वो जो ईमान वालों को धोखा दे रहा है गोया कि वो अल्लाह ताला को धोखा दे रहा है। तो इससे अहले ईमान की शान बयान हुई कि अहले ईमान का मकाम कितना बुलंद है। और फिर ये कि इसीलिए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कोई अगर अल्लाह के बंदों को धोखा देने की कोशिश करे, क्योंकि मोमिनीन अल्लाह के वली होते हैं ना, तो जो अल्लाह के वली को धोखा देगा अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको अपना दुश्मन बना लेता है। ये जो बात मैंने ऊपर कही ना उसके ताईद में ये हदीस अल्लाह के नबी की बड़ी प्यारी है, लंबी हदीस है, उसका एक ही टुकड़ा मैंने जिक्र किया है कि अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, ये हदीस कुदसी है, कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया मन आदली वलियन फकत आज़न्तुहु बिलहर, कि जो मेरे वली से दुश्मनी करेगा मैंने उससे जंग का ऐलान कर दिया है, उसके लिए ऐलान जंग है मेरी तरफ से। यानी मैंने बताया ना कि दो अलायंस है, शैतान का अलायंस और मोमिनीन का अलायंस। तो मोमिन क्योंकि अल्लाह ताला मोमिनों की तरफ से है, तो मोमिनों के बारे में अल्लाह फरमा रहा है कि ये मेरे वली हैं, जो इनसे दुश्मनी करेगा आज़न्तुहु बिलहर्ब, तो उसके लिए मेरी तरफ से ऐलान जंग है। कितनी बड़ी बात है कि मोमिन से दुश्मनी मत करो, मोमिन से दुश्मनी अल्लाह ताला से दुश्मनी है, और मोमिन से जंग करना अल्लाह ताला से जंग करना है, मोमिन से लड़ाई करना उससे दुश्मनी कर लेना गोया कि अल्लाह ताला से जंग, अल्लाह ताला को जंग के लिए दावत देना है। कितनी बड़ी बात अल्लाह ताला ने फरमाई। तो ये मोमिन का जो महाज है ये अल्लाह ताला का महाज है, तो ये भी एक बहुत बड़ी अहले ईमान के लिए बात है। इसलिए आप देखिए ना मोमिन हदीस के अंदर आता है ना, एक बड़ी प्यारी हदीस है, नमाजी का जिक्र इसके अंदर भी, कि अल्लाह जो आदमी फजर की नमाज पढ़ लेता है, फमन सल्लल फजर
फवफी जिम्मतिल्ला, कि जो फजर की नमाज पढ़ता है वो अल्लाह के जिम्मे में आ जाता है, अल्लाह ताला उसको अपनी सिक्योरिटी में ले लेता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको अपनी अमान में ले लेता है। और हदीस के अंदर आगे आता है कि तुम में से कोई आदमी ऐसा काम न करे कि अल्लाह ताला उसको अपने जिम्मे से तलब करे, यानी जो फजर पढ़ लिया है उसको सताना नहीं। उलमा ने उसकी तशरीह की है कि जो फजर पढ़ ले उसको ईजा मत पहुंचाना, उसको दुश्मनी मत उससे लेना, क्योंकि अगर फजर पढ़ने वाले से दुश्मनी करोगे, उसको तकलीफ पहुंचाओगे, तो क्योंकि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको अमान दी है, तो गोया कि तुमने अल्लाह की अमान में खलल डाला, जिसको अल्लाह ताला ने जमानत दी थी तुमने अल्लाह ताला की जमानत में खलल डाल दिया, फिर अल्लाह ताला तुमको तलब करेगा कि मैंने जिस बंदे को फजर नमाज पढ़ी थी वो मेरी जमानत में था, तुमने उसको तकलीफ देने की कोशिश कैसे की। तो ये कि अहले ईमान का शान ही मुख्तलिफ है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की पार्टी के लोग हैं, अल्लाह की फौज के लोग हैं, और शैतान की फौज के लोग अल्लाह ताला की फौज पर कभी गालिब नहीं आ सकते, शैतान की फौज हमेशा नुकसान उठाएगी। अहले ईमान को ठीक है दुनिया में अल्लाह ताला आजमाने के लिए मुसीबतों में डालता है, लेकिन आखिरकार फतेह ईमान वालों के हाथ में, क्योंकि जिसके साथ अल्लाह हो उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अगर कोई सच्चा ईमान वाला है, अंतुमुल आलऊना इन कुंतुम मोमिनीन, तुम ही सरबुलंद रहोगे अगर तुम्हारा ईमान सच्चा है, तो ईमान है तो तुमको नुकसान, तुमको कोई शिकस्त नहीं दे सकता। वक्ती तकलीफें आएंगी, परेशानियां आएंगी, वो तो अल्लाह के नबी सल्लम को भी स्ट्रगल करना पड़ा, अल्लाह के नबी सल्लम ने भी बाज़ जंगी जीती बाज़ हारी, बाज़ जंगों में अल्लाह के नबी सल्लम को नुकसान उठाना पड़ा, बाज़ में अल्लाह के नबी सल्लम का फायदा हुआ। तो वो तो ठीक है, अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह ताला अपने ईमान वाले बंदों को भी आजमाता है, लेकिन वल आकिबतुल मुत्तकीन, आखिरकार अच्छा अंजाम सिर्फ मुत्तकियों का होता है, जीत आखिर में अहले ईमान की होगी, अहले कुफर को हारना ही होगा, शैतान की फौज जीत नहीं सकती, हाँ वक्ती तौर पे उसको गलबा मिल सकता है, लेकिन अंजाम आखिरकार अहले ईमान के हक में आता है। तो ये अहले ईमान का बड़ा मकाम है कि वो अल्लाह ताला की फौज के लोग हैं। अच्छा, इस आयत से हमको एक बात ये भी पता चली ना कि मुनाफिकीन जो है वो अल्लाह की मारिफत से महरूम है, क्योंकि जो आदमी ये सोच रहा हो कि मैं अल्लाह ताला को धोखा दे सकता हूँ, इसका मतलब वो अल्लाह ताला को पहचानता नहीं है, अल्लाह को नहीं पहचानता तभी तो वो सोच रहे हैं मैं अल्लाह को धोखा दे सकता हूँ। अगर अल्लाह की सही मारिफत उसको हासिल होती, अल्लाह ताला को दुरुस्त तरीके से वो पहचानता, अल्लाह की सिफात की उसको मारिफत हासिल होती, तो वो कभी उसके जहन में ये बात नहीं आती कि मैं भी अल्लाह ताला को धोखा दे सकता हूँ। वो अल्लाह को धोखा देने की कोशिश कर रहा है, इसका मतलब वो अल्लाह ताला को पहचानता नहीं। तो पता ये चला कि निफाक बंदे के दिल में मारिफत की कमी की वजह से आता है, वो अल्लाह ताला को पहचान लेगा तो निफाक उसके दिल में घर नहीं करेगा। तो ये बहुत जरूरी कि बंदा अपने रब को पहचाने, उसको अपने रब की मारिफत हासिल होनी चाहिए, अपने रब की अजमत और वक़ार से उसको वाकिफ होना चाहिए। जैसे काफिरों के बारे में फरमाया कि वमा कदरुल्लाह हक कदरी, इन्होंने अल्लाह को जाना नहीं, अल्लाह की कदर नहीं की जैसा कि अल्लाह की कदर का हक था। हाँ, मा लकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा, तुमको क्या हो गया कि तुमको अल्लाह ताला के वक़ार की कोई रियायत ही नहीं करते, तुमको अल्लाह के वक़ार का इल्म ही नहीं है, अल्लाह की अजमत को पहचानते ही नहीं हो। तो काफिर भी जो है वो अल्लाह की अजमत को नहीं पहचानता, इसलिए वो इनके उनके सामने सर झुकाता है, और मुनाफिकीन भी अल्लाह की अजमतों से, अल्लाह की सिफात से, अल्लाह के एट्रीब्यूट से, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत से महरूम है। अल्लाह की सच्ची मारिफत आएगी तो निफाक दिल के अंदर नहीं आएगा। इसलिए अगर हमको अपने दिल को निफाक से बचाना है तो हमको बहुत मेहनत करनी है अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत के हुसूल पर, कि हम अल्लाह ताला को पहचाने, अल्लाह ताला की सिफात को जाने, क्योंकि अल्लाह जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफात की मारिफत में कमी की वजह से ही निफाक का दरवाजा दिल के अंदर खुलता है। तो मुनाफिक क्योंकि जो है वो जो लैक ऑफ नॉलेज होता है ना अल्लाह ताला की सिफात का, उस लैक ऑफ नॉलेज की वजह से वो निफाक के रास्ते पे जाता है, और हमको क्योंकि निफाक का दरवाजा बंद करना है तो निफाक का दरवाजा अल्लाह की मारिफत से बंद होगा। हमको खूब मेहनत करनी है अल्लाह की मारिफत, अल्लाह ताला की सिफात को जानने में, और अल्लाह ताला की मारिफत हासिल करने के जराए कुरान और सुन्नत भी है, और अल्लाह ताला की आयात में गौर व फिक्र भी है। हम कुरान और सुन्नत के जरिए से भी असलन अल्लाह की मारिफत का जरिया अल्लाह की किताब और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान है, और उसके बाद सेकेंडरी जो हमारा सोर्स है वो अल्लाह की कायनात पे गौर करना है। तो जब अल्लाह की कायनात पे गौर करते हैं तो अल्लाह की आयात जो है वो अल्लाह ताला की अजमत और अल्लाह ताला की बड़ाई पर दलालत करने वाली है। तो जितना हम अल्लाह की आयतों में, उसकी निशानियों में, जमीन व आसमान में, सूरज चांद सितारों में, आफाक व अनफुस में, अपनी नफ्स के अंदर और इस कायनात के अंदर, पूरी यूनिवर्स के अंदर जितना गौर करेंगे, अल्लाह की मारिफत हासिल होगी, और अल्लाह की सच्ची मारिफत हासिल होगी तो बंदा निफाक के रास्ते पे आने से बचेगा। ये मुनाफिकीन अल्लाह को नहीं पहचानते थे,
इसलिए इन्होंने समझा कि हम अल्लाह ताला को धोखा दे सकते हैं, अगर अल्लाह की सही मारिफत इनको हासिल होती तो ये निफाक के रास्ते पे नहीं जाते। तो ये आयत नंबर 9 की तफसीर थी। आयत नंबर 10, वफी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुमुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकज़िबून। कोई आयत के मुताल्लिक कोई सवाल हो तो कर सकते हैं इसी मरहले में, क्या हम जैसे ईमान वालों का भी अल्लाह दोस्त है, मतलब हम उस तरह से इबादत नहीं करते जैसा करना चाहिए। अल्लाह ताला सारे ईमान वालों का दोस्त है। अल्लाह ताला की विलायत असल में ना दो तरह की होती है, एक होती विलायत आम्मा और एक होती विलायत खासा। तो एक आम एक एतबार से तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सारे इंसानों का वली है, यानी सारे इंसान यानी उनका कारसाज है, उनका काम बनाने वाला अल्लाह ही है। तो उसमें काफिर का भी वली अल्लाह है ना, क्योंकि काफिरों के भी जो सारे काम बन रहे हैं दुनिया के अंदर, उनको रिस्क फराहम कर रहा है, उनको दौलत फराहम कर रहा है, उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सांस लेने के लिए हवा फराहम की भी है, उनको सारी नेमतें दे रहा है। तो उस एतबार से तो काफिर का भी वली अल्लाह है। फिर एक होती है दोस्ती, एक होता है कारसाज। कारसाज के माने में यानी काम बनाने वाले के मामले में तो अल्लाह ताला सारी दुनिया का वली है। फिर एक होता है खास दोस्ती। तो दोस्ती तो अल्लाह ताला की सारे ईमान वालों से है। अल्लाह वलीना आमनु, अल्लाह ताला ईमान लानों का लाने वालों का वली है। तो एक होती है विलायत खासा, एक होती विलायत आम्मा, आम विलायत उसमें सारे काफिरों और मुसलमानों सबका अल्लाह ताला वली है। फिर एक खास विलायत यानी खास जो दोस्ती है वो तो अल्लाह ताला की सिर्फ ईमान वालों के साथ में। फिर एक होती है खास में भी खास विलायत, वो है जिनको हम औलिया अल्लाह कहते हैं कि वो बहुत बड़ा मकाम उनका है, फिर वो अखसुल खास है अल्लाह ताला के। तो वो जब हम कहते हैं फलाद वलीउल्लाह है, जब जिस तरह बोलते हैं तो वलीउल्लाह का एक बड़ा अलग मरतबा है कि आम ईमान वालों में भी कुछ लोग होते हैं जिनका खास अल्लाह से ताल्लुक होता है। तो हर ईमान वाला असलन वो अल्लाह उसका वली है। और फिर उन ईमान वालों में खास लोग कुछ ऐसे हैं जिनका जिनकी कुर्बत ज्यादा है। तो विलायत जो है वो उसका एक लेवल नहीं होता कोई एक ही, बस या तो वली हो गया तो नहीं हुआ, विलायत के भी दर्जात होते हैं। तो कोई अल्लाह ताला का बहुत करीबी होता है, जैसे अल्लाह के रसूल सल्लम बहुत खलील है अल्लाह के नबी सल्लम, अल्लाह ताला के हजरत इब्राहिम खलील है अल्लाह ताला के, तो वो बड़ा सबसे आधा दर्जा है विलायत का। तो विलायत के भी अलग दर्जात होते हैं, जैसे नेकियों के हिदायत के अलग अलग दर्जात होते हैं, विलायत के भी अलग अलग दर्जात होते हैं। तो कुछ लोग अल्लाह ताला के बहुत करीबी वली है और कुछ जो है वो उस दर्जे के नहीं है। हमको दुआ करते रहना चाहिए और कोशिश करता रहना चाहिए अल्लाह ताला की विलायत हासिल करने के लिए, अल्लाह की कुर्बत हासिल करने के लिए। विलायत कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसके दरवाजे बंद हो चुके हैं। आप जितना ज्यादा इबादतों में वक्त लगाएंगे उतना अल्लाह की कुर्बत हासिल होगी, जितना आप गुनाहों से बचने की कोशिश करेंगे उतना अल्लाह ताला के आप करीब होंगे, और जितना गुनाहों में पड़ते जाएंगे तो गुनाह जो है वो रब से बंदे को दूर कर देता है, रब और बंदे के दरमियान आड़ बन जाता है। तो जितनी आड़ कम होगी उतना कुर्बत अल्लाह की ज्यादा नसीब होगी, और जितना आप अल्लाह रब्बुल आलमीन से की इबादत करेंगे उतना कुर्बत आपकी बढ़ती जाएगी। बल्कि वो हदीस जो मैंने पढ़ी उसमें आगे यही अल्फाज है कि बंदा जो है वो सबसे ज्यादा अल्लाह ताला के करीब होता है उन फराइज पर अमल करके जो अल्लाह ताला ने बंदे के लिए रखे हैं, और जब नेकी पे अमल करता है तो बहुत करीब होता जाता है, यहाँ तक कि फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उसका कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, और उसके हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, उसकी आंखें बन जाता हूँ जिससे वो देखता है। यानी अल्लाह ताला उसको एक खास तरह की फिरासत और एक खास तरह की कुर्बत अल्लाह ताला नसीब फरमाते हैं। तो सारे ईमान वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन का वली होता है। योर एक्सप्लेनेशन इज वेरी सिंपल, जज़ाकअल्लाह खैरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ। اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اب یہ تیسری صفت منافقین کی بیان ہو رہی ہے، اس کو لکھ لینا چاہیے یہاں پر۔ منافقین کی تیسری صفت ہے دل کا مرض۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فی قلوبہم مرض، ان کے دل میں مرض ہے، فزادہم اللہ مرضا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے مرض میں اضافہ کر دیا۔ عربی میں یہ لفظ مرض ہے، را پہ زبر کے ساتھ ہے، البتہ اردو میں ہم عام طور پہ مرض ہی استعمال کرتے ہیں را پر سکون کے ساتھ۔ تو ان کے دل میں مرض ہے، فزادہم اللہ مرضا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے مرض میں اضافہ کر دیا، زیادہ کر دیا۔ ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس جھوٹ کی وجہ سے جو یہ بولتے ہیں، کیونکہ وہ جھوٹ بولتے رہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دردناک عذاب رکھا ہے۔ سب سے پہلے ہم لوگ الفاظ کی تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ مرض کس کو کہتے ہیں؟ مرض کہتے ہیں الخروج عن الاعتدال الخاص بالانسان۔ مرض کا اصل مطلب ہوتا ہے کہ ہر اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ایک بیلنس رکھا ہے، اس بیلنس وہ ان بیلنس ہو کوئی بھی انسان کے اندر تو اس کو مرض کہتے ہیں، ہے نا۔ ایک اعتدال کا مطلب ہوتا ہے بیلنس، ہر چیز جو ہے وہ بیلنس ہونی چاہیے۔ ایک
बैलेंस में होनी चाहिए, ना ज्यादा होनी चाहिए ना कम होनी चाहिए। तो किसी भी चीज का अगर इतिदाल खत्म हो जाए, जो बैलेंस अल्लाह ने रखा है वो खत्म हो जाए, तो उसको मर्ज कहते हैं। किसी भी तरह के इन बैलेंस को असल में मर्ज कहते हैं। यानी आप देखिए, जो हमारी बॉडी का टेम्परेचर है उसका अल्लाह ताला ने बैलेंस रखा है, ये ज्यादा भी हो जाए तो भी बीमारी है, ये कम हो जाए तो भी बीमारी है। हमारे ब्लड में जो है वो शुगर के का एक लेवल रखा है बैलेंस, अब ये शुगर कम हो जाए तो भी बीमारी है, ज्यादा हो जाए तो भी बीमारी है। हमारा जो बीपी है उसका अल्लाह ताला ने एक लेवल रखा है, अब वो लेवल कम हो जाए तो भी बीमारी है, लो हो जाए तो, और ये हाई हो जाए तो भी बीमारी है। ब्लड्स में जो है वो हमारे अलग अलग तरह के जो एलिमेंट्स होते हैं उनका एक लेवल रखा है, वो ज्यादा बढ़ जाता है तो भी बीमारी बन जाती है, और वो कम होते हैं, वो सेल्स जो है वो कम हो जाते हैं तो भी वो बीमारी बन जाते हैं। तो मर्ज का असल मतलब होता है चीजों का इतिदाल से बाहर चला जाना, अल खुरूज अनिल इतिदाल, जो एक बैलेंस होना चाहिए था उससे बाहर चला जाना, चाहे वो एक्स्ट्रा हो जाए चाहे वो कम हो जाए। तो जो एक खसूसी इतिदाल और तवाजुन होना चाहिए, वो चीज अगर जिस्म में ना हो तो मर्ज होती है। अब ये मर्ज जो है वो दो तरह का होता है, एक होता है जिस्मानी मर्ज, जिसको हम बीमारी कहते हैं, जिस्म की बीमारी। अल्लाह ने फरमाया वाला अलल मरीज हरज, की मरीज पर कोई हर्ज नहीं है, जो जिस्मानी तौर पे बीमार है उस पर कोई हर्ज नहीं है, अगर वो कुछ चीजें अल्लाह ताला ने उसके लिए छूट दे करके रखी हुई है। और एक होता है जिसको हम कहते हैं स्पिरिचुअल डिजीज कह सकते हैं उनको, कि रूहानी बीमारी, अखलाक की बीमारी। हाँ, यहाँ पे मैंने तो अखलाक लिखा है, इसको रूहानी भी आप बोल सकते हैं, ज्यादा आसानी समझने के लिए, कि एक होती है जिस्मानी बीमारी और एक होती है रूहानी बीमारी। कुछ बीमारियां जो है वो हमारे जिस्म को लगती हैं, और जिस्म को जो बीमारियां लगती हैं वो हमारी, वो हम टेस्ट वगैरह करा जो है टेस्ट वगैरह करा करके उसको समझ लेते हैं कि हाँ ये बीमारी लगी है। और एक होती है रूहानी बीमारी जो हमारी दिल को लगती है। दिल को चाहे जिस्मानी बीमारी लगे तो वो बहुत बड़ी नुकसानदह होती है, ऐसे ही दिल को जब रूहानी बीमारियां लगती हैं तो वो भी बहुत नुकसानदह होती है। जहालत भी एक रूहानी बीमारी है, शक एक रूहानी बीमारी है, बुजदिली एक रूहानी बीमारी है, शहवत परस्ती एक रूहानी बीमारी है, कुफ्र एक रूहानी बीमारी है, निफाक एक रूहानी बीमारी है। और तो ये जो कुछ बीमारियां होती स्पिरिचुअल होती है, तो ये जो अल्लाह ताला ने कहा कि इनके दिल को मर्ज लग गया है, इसका ये मतलब नहीं कि ये किसी जिस्मानी बीमारी के शिकार हो गए, ये रूहानी बीमारी के शिकार हो गए। तो फी कुलूबिहिम मरज़ुन, इनके दिल में मर्ज है। कौन सा मर्ज है? स्पिरिचुअल डिजीज, रूहानी मर्ज है। अभी इंशाल्लाह ताला आगे आएगा कि वो मर्ज कौन सा है। मुनाफिकीन के दिल में कौन सा मर्ज था? एक तो कुफ्र का मर्ज था। हाँ, कुफ्र का मर्ज था, अल्लाह ताला ने फरमाया फज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, इनके दिल में मर्ज था तो अल्लाह ताला ने क्या किया, मर्ज में और इजाफा कर दिया। जरा सा पीछे आप चाहें, यहाँ पे शामिल है कि नहीं इस कंप्यूटर के अंदर, एक मिनट। हाँ देखिए, अल्लाह ताला ने यहाँ पर हिदायत वालों की बात की थी, मुत्तकियों की। मुत्तकियों की बात करते हुए अल्लाह ने क्या फरमाया था कि ये हुदल लिल मुत्तकीन, तकवे वालों के लिए हिदायत है कुरान मजीद। यानी इनके दिल में पहले से एक तकवा था, ये हिदायत पर चलना चाहते थे, ये हिदायत के तालिब थे। जब ये आयत आई थी तब मैंने आपको बताया था कि पहले से इनके दिल के अंदर तकवा था। तकवा कहाँ होता है? तकवा दिल के अंदर होता है ना। अल्लाह ने फरमाया अत्तकवा हा होना, तकवा यहाँ पर होता है, अपने सीने की तरफ इशारा करते हुए फरमाया। तो पहले से क्योंकि इनके दिल में तकवा था तो अल्लाह ताला ने इनके लिए हिदायत के रास्ते खोल दिए, और इनको फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मजीद उलाइका अला हुदम्मिर रब्बी, ये लोग अपने रब की तरफ से हिदायत पर हैं। तो पहले से हिदायत के लिए इन्होंने अपने आप को तैयार करके रखा था, तो अल्लाह ताला ने इनकी हिदायत में इजाफा किया, इनको ईमान की तौफीक अता फरमाई। तो अगर बंदे के दिल में पोटेंशियली तकवा होता है तो अल्लाह ताला क्या करता है, अल्लाह ताला उस तकवे को बढ़ाता है। ये अल्लाह ताला का उसूल है कि जो हिदायत के रास्ते पे चलना चाहता है, जो तकवे का रास्ता इख्तियार करना चाहता है, जिसकी तड़प सच्ची होती है, जिसके दिल में दर्द सच्चा होता है, अल्लाह ताला उसको हिदायत से महरूम नहीं रखता, उसको हिदायत अता फरमाता है। ये अल्लाह का उसूल है कि अगर आपके दिल में आपकी तड़प सच्ची है, वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि जो हमारे रास्ते में कोशिश करेंगे, हिदायत के रास्ते पे चलने के लिए मेहनत करेंगे, हम उनको अपनी हिदायत के रास्ते से महरूम नहीं रखेंगे, उनको हिदायत का रास्ता दिखाएंगे। तो मुत्तकियों के बारे में फरमाया क्योंकि ये तकवे वाले थे, पहले से एक पोटेंशियल था इनके अंदर, ये बिल्कुल ऐसी जमीन की तरह इनका दिल था जो बिल्कुल पानी के लिए तरस रही हो, और जैसे ही उसके अंदर पानी पहुंचे तो वो सरसब्ज व शादाब हो जाए, वो लहलहा उठे और हरी भरी हो जाए। तो गर्चे की इनको अब तक के वो हरियाली नसीब नहीं हुई थी हिदायत की, लेकिन पोटेंशियली ये बिल्कुल तैयार थे हिदायत को एक्सेप्ट करने के लिए। जैसे जमीन जो है वो किसान जोत वोत करके
और उस पर हल चला करके उसको बिल्कुल तैयार रखता है बीज डाल करके, कि जैसे ही पानी की बूंद उस पर गिरती है वो लहलहा उठती है खेतियां। ऐसे ही ईमान वाले बंदों का दिल जो है वो बिल्कुल हिदायत कबूल करने के लिए खुला हुआ होता है, तड़प रहा होता है हिदायत के लिए। तो जैसे ही अल्लाह की वही की बरसात इनके दिलों पर होती है, हिदायत की फसलें जो है लहलहा उठती है और उनका दिल जो है वो हरा भरा हो जाता है। तो ये जो अल्लाह ने इनको हिदायत दी, ये हिदायत भी असल में उनकी तलब का नतीजा थी कि वो हिदायत चाहते थे, वो हिदायत को ढूंढ रहे थे, वो हिदायत के मुतलाशी थे, वो हिदायत के लिए परेशान थे, वो हिदायत की खोज में थे। और फिर जब अल्लाह ताला ने अपने रसूल को भेजा तो जब जैसे ही उनको पता चली कि हिदायत है, वो लबक करके उन्होंने हिदायत कबूल की और फिर अपने किरदार में ढाल करके अजीम शख्सियतें ये लोग बन गए। ये अहले ईमान की अलामत थी कि पहले से उनका दिल जो है वो तैयार था हिदायत को एक्सेप्ट करने के लिए। अब मुनाफिकीन के बारे में क्या फरमाया, फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, पहले से इनके दिलों में मर्ज था। ऐसा नहीं है कि बाद में कोई सूरत हाल ऐसी पेश आ गई कि ये गुमराही के रास्ते पर चले गए। हिदायत को कबूल करने के लिए जो सांचे की जरूरत थी, जिस किरदार की जरूरत थी, इसके अंदर था ही नहीं। इनके दिल में पहले से मर्ज था, पहले से हसद था, पहले से गुमराही की तरफ इनके इनका रुझान था। तो क्योंकि पहले से मर्ज था तो हिदायत की बरखा बरसी, लेकिन ये सख्त पत्थर की तरह थे जो ना पानी को रोक करके रखता है, ना पानी जो है उससे कोई सरसब्ज और शादाब कोई सब्जा उग सकता है। तो वो चटियल पत्थर की तरह हुए कि इनपे हिदायत का नूर इनपे भी वैसे ही बरसा, वही की बारिश इनके भी दिलों पर हुई, लेकिन ये सख्त पत्थर की तरह थे। तो पत्थर पे जो है वो कभी कोई फसल नहीं उग सकती है। तो ये पहले से इनके दिल में मर्ज था, यानी इसकी बहुत ये बहुत अहम है कि आप अपने दिल को हिदायत के लिए खुला रखें कि हिदायत आएगी तो मैं उसको कबूल करूंगा। आप देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो ईमान लेकर के आए सहाबा किराम, अल्लाह के नबी की बेसत से पहले भी उनके किरदार में वो खसूसियात मौजूद थी नेकी को कबूल करने की। तो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो कुछ लोग बहुत जल्दी, कुछ लोग थोड़ा सा ताखीर से, लेकिन हिदायत के रास्ते पर आ गए क्योंकि वो पहले से पोटेंशियली हिदायत के लिए तैयार करके रख चुके थे वो खुद को। और ये जो मुनाफिकीन है पहले से इनके दिल में मर्ज था, जो काफिर है पहले से उनके दिल में मर्ज था, फी कुलूबिहिम मरज़ुन इनके ये दिन के दिल बीमार थे, फज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके मर्ज में और इजाफा कर दिया। यानी जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी पर बंदा आमादा होता है तो फिर यानी अल्लाह का उसूल ये, आप जो चाहेंगे अल्लाह ताला वो काम रास्ता आपके लिए आसान कर देगा। अगर आप हिदायत के तालिब हैं, हिदायत के रास्ते पे चलना चाहते हैं, अल्लाह हिदायत का रास्ता आपके लिए आसान कर देगा। आपको कुफर ही के रास्ते पर चलना है, आपको नाफरमानी के रास्ते पर चलना है, आपको गुमराही के रास्ते पर चलना है, तो फिर अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह ताला आपके लिए गुमराही के रास्ते आसान करेगा। जो वल्लदीन हतदु ज़ादहुम हुदा व आताहुम तक्वा, जो हिदायत के रास्ते पर चलना चाहते थे अल्लाह ताला उनकी हिदायत में इजाफा करता है और उनको तकवा अता फरमाता है, आताहुम तक्वा, अल्लाह उनको तकवा देता है। और जो लोग खबासत के रास्ते पर होते हैं, उनके दिल में मैदानी हिदायत की तरफ नहीं होता, वो चलना चाहते हैं गुमराही के रास्ते पे, फिर अल्लाह ताला उनके लिए गुमराही का रास्ता आसान कर देता है। तो दिल को हिदायत के लिए खुला रखना बहुत जरूरी है, दिल को हिदायत के लिए ओपन रखना बहुत जरूरी है। एक हक के तालिब का हमेशा ये मिजाज होना चाहिए कि हक जहां से भी आएगा मैं कबूल करूंगा, सच बात जो भी मुझको बोलेगा मैं एक्सेप्ट करूंगा, जो सच्ची नसीहत मेरे पास आएगी मैं उसको अपने दिल के खाने में जगह दूंगा। ये हिदायत वालों को हिदायत इसलिए मिली क्योंकि पहले से वो हिदायत के लिए तड़प रखते थे अपने दिल के अंदर। और मुनाफिकीन को निफाक का मर्ज इसलिए लगा क्योंकि मर्ज पहले से था, इन्होंने इसका इलाज नहीं किया, इस बीमार दिल की बीमारी को इग्नोर किया। तो जब बीमारी को आप इग्नोर करेंगे तो वो बढ़ती है। समझ में आया क्या बोल रहा हूं मैं? ये मैं असल में कंपेयर कर रहा हूँ दोनों आयतों में कि वहां पर देखिए अहले ईमान को कहा गया था कि ये हिदायत पर हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनकी हिदायत में इजाफा किया है, और यहाँ मुनाफिकीन के बारे में कहा जा रहा है कि इनके दिल में पहले से मर्ज था तो अल्लाह ताला ने मर्ज में इजाफा कर दिया। तो दिल बहुत अहम रोल प्ले करता है हिदायत और गुमराही के अंदर, इसलिए हमको अपने दिल को हिदायत कबूल करने के रास्ते पर डाल करके रखना और उसको दुरुस्त करके रखना, इसकी मरम्मत करके रखना बहुत जरूरी है। तो पहली चीज क्या है, मुनाफिकीन के दिल में कुफर का मर्ज था। हाँ, कुफर का मर्ज था। तो जब कुफर उनके दिल में पहले से ही था, उन्होंने पहले से तय कर लिया था कि हमको इनकार नहीं करना है, तो वो कुफर फिर बढ़ता चला गया। भाई चार आयतें नाजिल हुई थी तो इन्होंने कुफर किया, 10 सूरतें नाजिल होती थी तो कुफर किया, फिर
सूरतें बढ़ती गई, इनका कुफर बढ़ता गया, इनका इनकार बढ़ता गया। यानी जैसे जैसे मान लीजिए मक्की सूरत पूरी नाजिल हो चुकी थी, इन्होंने उसका इनकार किया, मदीना के अंदर आ गए, फिर आयतें नाजिल होती जा रही हैं, अहकाम आते जा रहे हैं, ये इनकार करते जा रहे हैं, तो इनका इनकार जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। तो सबसे बड़ा मर्ज तो कुफ्र का मर्ज है, सबसे बड़ी बीमारी जो दिल को लगती है वो कुफ्र की बीमारी है। तो ये कुफ्र इन्होंने किया और इनके कुफ्र की बीमारी को अल्लाह ताला बढ़ाता चला गया। इसी तरह से इनका मर्ज क्या था, इनका मर्ज था हसद का मर्ज, मुसलमानों से हसद, उनकी नेकी को देख करके, उनके आराम को देख करके, उन पर होने वाली अल्लाह की नेमतों को देख करके चिढ़ना, कुढ़ना, जलना। तो इनको बड़ी तकलीफ होती थी जब ईमान वालों को कोई फायदा मिलता था, उनको फतेहयाबी नसीब होती थी, उनके हाथ में माल गनीमत आता था, उनको इलाके उनके हाथों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन फतेह देता था। तो इनको नबी की नुसरत और उनके इस्लाम की वसत से बहुत तकलीफ थी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन देता गया अपने नबी को और अपने औलिया को और अल्लाह के नबी के सहाबियों सहाबा को, और जैसे जैसे नबी को मिलता गया इनका हसद बढ़ता चला गया। यानी कोई आपकी नेमत पर हसद कर रहा है और फिर अल्लाह ताला ने उसकी हसद की सजा के तौर पे उसको आपको और नेमतों से नवाजा, तो वो और हसद में आपके मुबतला होता जा रहा है। तो अल्लाह के नबी सल्लम जब मदीना में आए तो थोड़े से एक वक्फे के बाद, जो गज़वे उहद के बाद कुछ महीनों का सालों का था, फिर उसके बाद तो अल्लाह के नबी को मुसलसल कामयाबियां ही मिलती चली गई। तो इनको अल्लाह के नबी सल्लम की कामयाबियों पर तकलीफ हो रही थी, अल्लाह ने अपने नबी को और कामयाब किया। इनका जो तकलीफ थी दिल की, इनका जो हसद का मर्ज था, वो मर्ज इनका बढ़ता चला गया, इनका हसद और बढ़ता चला गया। यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लम ने मक्का फतेह किया, फिर पूरा अरब अल्लाह के नबी सल्लम के हाथ में आ गया, फिर अरबों से बाहर निकल करके अल्लाह के नबी सल्लम ने रूम और ईरान पर चढ़ाई करनी शुरू कर दी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हसद के मर्ज, एक तो कुफ्र का मर्ज बढ़ा कि जैसे कुरान की आयतें और अहकाम नाजिल होते गए इनका इनकार भी बढ़ता चला गया, दूसरा हसद का मर्ज इनका बढ़ा कि ये मुसलमानों से हसद करते थे उनकी नेमतों पर, तो अल्लाह ने अपनी नेमतें और दी, अपनी नुसरतें और नाजिल की और वसतें मुसलमानों के लिए खोल दी, तो जितनी नेमतें मिली इनका हसद भी बढ़ता चला गया। तीसरी चीज क्या थी इनके दिल में मर्ज, मुसलमानों से दुश्मनी का मर्ज। हाँ, कि मुसलमानों से दुश्मनी थी और मुसलमानों को देख करके तकलीफ और चिढ़ना और कुढ़ना, यानी इस हद तक के मामला था ना कि ये जो रास्ते में किसी गजबे में थे तो मुनाफिकीन ने कहा कि जब हम मदीना पहुंचेंगे तो जो हम में से इज्जत वाले हैं वो जलीलों को बाहर कर देंगे, इतना मुसलमानों से इनको तकलीफ थी। तो ये जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी की मदद की और मुनाफिकों की जो दुश्मनी थी इनको नबी के सामने खोल करके रख दिया, इनके बारे में आयतें नाजिल की, इनकी साजिशें जो है वो अल्लाह के रसूल सल्लम के सामने खोल करके रख दी गई। तो ये जो दुश्मनी का मर्ज था ये बढ़ता चला गया, दुश्मनी पहले थोड़ी थी और जैसे जैसे अल्लाह ताला अपने नबी की नुसरत करता रहा और इनकी साजिशों को तश्तज़बाम करता रहा, यानी कितनी साजिशें इन्होंने अल्लाह के नबी आखिरी आखिरी दौर तक, फतेह मक्का के बाद तक के मस्जिद ज़रार इन्होंने बनाई और इन्होंने सोचा कि वो भी जब हमला करेंगे तो हम यहाँ मस्जिद ज़रार में बैठ करके उसके लिए प्लानिंग शुरू कर दी, और उसके बाद जो है वो उनको ठिकाना देने के लिए लग गए मस्जिद ज़रार, जिसका जिक्र कुरान मजीद में आया, मेरे ख्याल से आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो दुश्मनी जितना, ऐसा नहीं हुआ कि मुसलमानों को फतेह नसीब हुई तो इनको खुशी हो गई, बल्कि इनकी दुश्मनी और बढ़ती चली गई, यहां तक के पहुंच, यानी जब पूरा अरब मुसलमानों के हाथ में आ गया, मक्का तक मुसलमानों ने फतेह कर लिया, इनकी दुश्मनी खत्म नहीं हुई। पहले इनकी साजिशें यहूदियों के साथ होती थी जब मदीना में थे, फिर उसके बाद मुशरिकीन मक्का से भी इनका मेल जेल हो गया, अब जब मक्का भी फतेह कर लिया गया, यहूदियों को भी मगलूब कर दिया गया, तो अब ये सोचने लगे कि जो रूमी मुसलमानों के दुश्मन थे, जो रूम से एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग शुरू हुई थी, ये प्लानिंग करने लगे कि अब हम रूम वालों के साथ, यानी इनकी मुसलमानों के साथ कभी भी मेल जो अल्लाह ने इनका नहीं रहा, ये कभी यहूदियों के साथ है मुसलमानों के खिलाफ, कभी मक्का के मुशरिकीन के साथ है मुसलमानों के खिलाफ, और अब वो भी दोनों दुश्मन खत्म हो गए मुसलमानों के, तो जो रूम अभी जो रूम आया भी नहीं मक्का, उसको तो मौका भी नहीं मिला आने का, वो जो रूम जो है वो फतेह करने के लिए मुसलमान निकले, तो उनको लग रहा है कि रूम के फौजी आ जाएंगे मदीना तक के पहुंच जाएंगे, तो उनकी उनसे दोस्ती करके और मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने के लिए उनसे ताल्लुकात बनाने की फिक्र में लगे हुए, और उसके लिए मस्जिद ज़रार बनाई, जिसको अल्लाह के नबी सल्लम ने अल्लाह के हुक्म से फिर उसको ढा दिया। तो जो मुसलमानों से दुश्मनी का मर्ज भी इनके दिल में था वो भी बढ़ता चला गया, ऐसा नहीं हुआ कि मुसलमानों को कामयाबी मिली तो इनका दिल मुसलमानों की तरफ मायल हो गया, इनकी दुश्मनी जो दिल के अंदर थी दुश्मनी भी बढ़ती चली गई। तो मुसलमानों से दुश्मनी तो बहुत बड़ा मर्ज है। तश्त अज़बाम का मतलब होता है खोल देना किसी चीज को, जब पोल खोलना बोलते हैं ना हमारे यहाँ, तो इनकी पोल खोल दी, इनके जो राज थे अल्लाह ताला ने उनको, बाम का असल मतलब अरबी में होता है, उर्दू में बाम का मतलब होता है छत,
बाम का मतलब होता है छत, तो तश्त अज बाम का मतलब होता है एकदम, जैसे छत खुली हुई होती है ना बिल्कुल दिखाई देती है, तो वैसे किसी चीज को खोल देने को अरबी में कहा जाता है तश्त अज बाम। फजादहुमुल्लाहु मरज़ा, तो अल्लाह ताला ने इनके मर्ज में इजाफा कर दिया। फा जो है वो नतीजे के लिए आया है कि क्योंकि इनके दिल में मर्ज था तो इसका नतीजा ये हुआ कि अल्लाह ताला ने इनके, मैंने बताया था ना कि अफा जो है वो मुख्तलिफ मानों में आता है, जैसे अरबी में वाव मुख्तलिफ मानों में आता है, लाम मुख्तलिफ मानों में आते हैं, तो फा के भी बहुत सारे माने होते हैं। ये फा कौन सा फा है? नतीजे वाला फा, यानी नतीजतन अल्लाह ताला ने क्या किया, उनके मर्ज में इजाफा फरमा दिया। इससे हमको ये पता चला जो बात मैंने आपसे कही कि जब बंदे के दिल में हिदायत होती है तो अल्लाह ताला उसकी हिदायत में इजाफा फरमाता है, और जब बंदे के दिल में मर्ज होता है तो अल्लाह ताला उनके मर्ज में इजाफा फरमा देता है। और ये जो काम अल्लाह ताला इनके साथ किया, छठा हमारा नुकता है कि अल्लाह ताला का कानून है, इसको हम कह सकते हैं कि नेचुरल प्रोसेस है, अल्लाह ताला का एक प्रोसीजर है नेचुरल। वो क्या है कि मर्ज अगर आपके पास दिल में, जैसे जिस्मानी भी कोई मर्ज हो तो अगर आप उसका इलाज नहीं करेंगे तो मर्ज बढ़ेगा। आपको कोई अगर जो है वो बीमारी लाहिक हो, किसी को कैंसर हो गया है, वो इलाज नहीं करेगा तो कैंसर बढ़ेगा उसका। किसी को शुगर हो गया है, वो इलाज नहीं करेगा, एहतियात नहीं करेगा, शुगर उसका बढ़ेगा। मर्ज जो है वो रुकता नहीं है एक जगह पर, अगर आप उसका इलाज नहीं करेंगे तो वो बढ़ेगा। तो जैसे जिस्मानी अमराज होते हैं, कानून का कायदा है, अल्लाह की कुदरत का कानून है कि जो जिस्मानी अमराज होते हैं आप उनका इलाज नहीं करेंगे तो अमराज बढ़ते हैं, वैसे ही जो रूहानी अमराज होते हैं, जो स्पिरिचुअल डिजीज होती है, उनके लिए भी ये उसूल है कि आप अगर उनका इलाज नहीं करेंगे ना तो फिर वो एक जगह रुकने वाले नहीं, फिर वो बढ़ेंगे बढ़ेंगे यहाँ तक कि आपको हलाक कर देंगे। तो इनके दिल में मर्ज था, इन्होंने उस मर्ज की इलाज की तरफ तवज्जो नहीं दी, उसका इलाज नहीं किया, एहतियात नहीं की, उसको क्योर करने के लिए कोई रास्ते इख्तियार नहीं किए, तो फिर वो मर्ज बढ़ता गया। ये अल्लाह ताला का उसूल है कि आप मर्ज का इलाज करें, वरना मर्ज जो है बढ़ेगा, चाहे वो मर्ज जिस्मानी हो या वो मर्ज रूहानी हो। अच्छा, ये जो इब्तदाई मरहला था इनका ना, ये निफाक इब्तदाई मरहले में नहीं था, यानी दिल में उनके मर्ज था, अगर ये मर्ज का इलाज फौरन कर लेते तो ये निफाक तक नहीं पहुंचता। उनके दिल में झूठ बोलने का मर्ज था, वो धोखा देने का मर्ज था, वो थोड़ा सा कुफ्र की गंदगी उसके अंदर पाई जाती थी, अगर मौके पर ये इसका इलाज कर लेते, इसको साफ सुथरा कर लेते तो ये मामला निफाक तक नहीं पहुंचता। लेकिन मर्ज के आगाज में जब वो छोटा था और इन्होंने उसका इलाज नहीं किया तो फिर क्या हुआ, वो बढ़ते बढ़ते निफाक का नासूर बन गया। तो जैसे कैंसर होता है वो एक छोटे से एक सेल में होता है उसका, और अगर आप उसको वहीं पर क्योर कर ले, उसके लिए इलाज कर ले उसका, तो खत्म हो जाता है। ऐसे ही ये निफाक जो है डायरेक्ट इतना बड़ा निफाक नहीं बनता, वो चंद जो है वो बुराइयों की शक्ल में जाहिर होता है, झूठ बोलने लग रहे हैं, धोखा देने लग रहे हैं, हसद कर रहे हैं, तो ये छोटा सा बीमारी है। लेकिन इस बीमारी को अगर इनिशियल स्टेज पर इलाज इसका नहीं किया जाएगा तो ये बढ़ते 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 बाद मरतबा निफाक तक पहुंच जाता है। कुफर का भी यही मामला होता है कि ये कुफर जो है ऐसा नहीं होता कि इधर ईमान लाया बंदा उधर काफिर हो गया, कुफर बाज मरतबा अपने आसार जाहिर करता है, कुफर के आसार, फिर वो बंदा उनकी तरफ तवज्जो नहीं देता है, तो बढ़ते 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 फिर एक मरहला वो आता है जहाँ इस्लाम से निकल के बंदा कुफर के दायरे में दाखिल हो जाता है। तो किसी को ही नहीं सोचना चाहिए कि मैं मुनाफिक नहीं हूँ, अगर मुनाफिकीन वाली सिफत किसी किरदार में पाई जा रही है तो उसको डरना चाहिए कि कहीं ये सिफत झूठ बोलने की, धोखेबाजी की, नमाज में सुस्ती करने की और दीन के साथ खिलवाड़ करने की, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात का इस्तेहज़ा करने की, अल्लाह उसके रसूल की बात को हल्का जानने की, ये अगर ये कैफियत और ये बीमारियां अगर दिल के अंदर पाई जा रही है तो हमको फिक्र करनी चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि ये मर्ज बढ़ते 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 निफाक का कैंसर बन जाए, जिसका पहले ही सेल जो है ना इसको यहीं पर मार देना चाहिए, आगाज ही नहीं इनिशियल स्टेज पे ही इसका काम तमाम कर देना चाहिए। अगर वो इब्तदाई मरहले में इसका इलाज नहीं किया तो वहां तो वो निफाक नहीं था, वहां तो वो कुछ अखलाकी खराबियां थी, पर वो अखलाकी खराबियां, वो रूहानी बीमारियां बढ़ते बढ़ते बहुत मुमकिन है कि किसी मरहले पर जाकर के निफाक बन जाए। आपने इस तरह की इसका जवाल बहुत सारे लोगों की जिंदगी में देखा होगा कि वो इतने बुरे नहीं थे लेकिन बुराई का एक बीज उनके दिल के अंदर था, उस बीज को उन्होंने निकाला नहीं तो वो बंदे बंदे फिर एक तनावर दरख्त बन जाते हैं, फिर बंदा दीन से ही बाहर चला जाता है, कुफर के रास्ते पर ही चला जाता है। तो ये जो मुनाफिकों की बीमारियां है ना, जो अल्लाह ने बताई कि मुनाफिक जो है उसकी सिफात ये है कि वो झूठ वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है, बात करता है तो झूठ बोलता है,
और जब बात करता है तो गाली गुलूच, झगड़ा करता है तो गाली गुलूच पर आ जाता है। और फिर कुरान हदीस के अंदर बहुत सारी सिफात बयान की गई कि नमाज में सुस्ती बरतता है और सारी बातें। तो ये बीमारियां अगर किसी के अंदर है, वो अपने दिल में महसूस कर रहा है, तो वो मुतमईन होकर के ना बैठे कि मेरे दिल में तो इस्लाम है, मैं तो ईमान लेकर के आया हूँ। क्योंकि मुनाफिकीन को भी नहीं पता था कि हमारा निफाक इस दर्जे का पहुंच गया। ला यशऊरून, अल्लाह ने पीछे फरमाया कि उनको शूर नहीं, उनको एहसास नहीं है, वो तो खुद को बहुत होशियार समझते थे। अगर किसी के दिल में ये बीमारियां उसको महसूस हो रही हैं, तो उसको बहुत फिक्रमंदी के साथ इनके इलाज की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। जैसे हम जिस्मानी बीमारी में इलाज की तरफ तवज्जो देते हैं ना, जरा सा कोलेस्ट्रोल अगर हाई हो गया तो हम फौरन एहतियात शुरू कर देते हैं, शुगर अगर जरा सा हाई हो रहा है तो हम फौरन डाइट पर चले जाते हैं, फौरन हम वर्जिश करना शुरू कर देते हैं। तो जिस तरह अपनी जिस्मानी बीमारियों में इब्तदाई आसार देख करके हम फौरन एहतियात शुरू कर देते हैं ताकि बीमारी बढ़ने ना पाए, ऐसे ही जो रूहानी बीमारियां होती हैं, जो स्पिरिचुअल बीमारियां होती हैं, उनमें भी अगर इब्तदाई मरहले में अलामात दिखाई दे रही हैं, फौरन हमको फिक्र करनी चाहिए कहीं ये अलामात पुख्ता होकर के हमारे ईमान का मर्ज ना बन जाए, हमारे ईमान को जाय करने वाली ना बन जाए। तो ये इनके दिल में मर्ज था, फी कुलूबी मरज़ फज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, अल्लाह ने इनके मर्ज में इजाफा कर दिया। ये बात कही गई कि जिनके दिल में मर्ज हो वो अपने इलाज की तरफ तवज्जो दें। अल्लाह ताला की ये सुन्नत है कि इंसान अपने लिए जिस रास्ते का इंतखाब करता है, अल्लाह ताला उसको उसके लिए आसान कर देता है। ये बात मैं आपको बता चुका हूँ। अल्लाह ने फरमाया कुरान के अंदर, फअम्मल्लज़ीना आमनू फज़ादतहुम ईमाना, जो ईमान लाए अल्लाह ने उनके ईमान में इजाफा किया। तो ईमान अगर लाएंगे, ईमान के रास्ते पे चलना चाहेंगे, तो अल्लाह ताला ईमान में भी इजाफा करता है। पता क्या चला कि ईमान का भी एक दर्जा नहीं होता है, ईमान के भी लेवल्स होते हैं। आप एक लेवल पर चढ़ने की कोशिश करेंगे, अल्लाह ताला आपके लेवल्स बढ़ाएगा। अगर ईमान के रास्ते पे चलना चाहते हैं, अल्लाह ईमान का रास्ता आपके लिए आसान कर देगा। और फिर उनके लिए खुशखबरियां हैं, बहुत खुश होते हैं वो। अम्मल्लदीन फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादतहुम रिज्सन इला रिज्सिहिम, तो और जिन लोगों के दिल में मर्ज था, अल्लाह ताला ने उनकी गंदगियों को और ज्यादा बढ़ा दिया। ये गंदगी, दिल की गंदगी, ये स्पिरिचुअल गंदगी है। कि ये मर्ज जो है वो कौन सा मर्ज है, ये जिस्मानी मर्ज नहीं है बल्कि ये रूहानी मर्ज है। तो अल्लाह ताला ने इनकी बीमारियों को, इनकी गंदगी को और ज्यादा बढ़ा दिया। इससे हमको ये पता चलता है ना कि कभी कभी गुनाह की सजा में अल्लाह रब्बुल आलमीन एक सजा ये भी देता है कि एक गुनाह के बाद दूसरे गुनाह में बंदा मुलव्विस हो जाता है। ये भी गुनाहों की एक सजा, ये भी जैसे नेकियों की एक का एक बदला ये भी होता है ना कि आप एक नेकी करते हैं, अल्लाह ताला नेकी से खुश होकर के मजीद नेकियों की तौफीक आपको देता है। ये नेकियों का एक सिला दुनिया के अंदर ये भी मिलता है कि आपने एक नेकी की, आप फर्ज नमाज की पाबंदी कर रहे हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको नवाफिल की पाबंदी की भी तौफीक अता फरमाता है। आप नवाफिल की पाबंदी कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपको तहज्जुद पढ़ने की भी तौफीक देता है। आप अजकार की पाबंदी करते हैं, अल्लाह ताला आपको कुरान की तिलावत की भी तौफीक देता है। एक नेकी का बदला अल्लाह ताला दूसरी नेकी की तौफीक के जरिए से देता है कि बंदे ने एक नेकी की तो इसको दूसरी नेकी की भी तौफीक दो। ऐसे ही गुनाहों की सजा में कभी ये होता है कि एक गुनाह आपने किया तो अल्लाह ताला आपके लिए दूसरे गुनाह के रास्ते भी खोल देता है। अल्लाह हम सबको महफूज रखे। यानी कभी ऐसा बहुत मरतबा होगा कि आपने फज्र की नमाज में सुस्ती कर ली, नहीं पढ़ी, तो जोहर आपको नहीं मिली, जोहर भी आपसे छूट गई, और जोहर की सुस्ती की तो असर भी आपसे छूट गई। ऐसा होता है कि एक गुनाह की वजह से अल्लाह ताला दूसरे नेकी की तौफीक आपसे छीन लेता है या दूसरे गुनाह में आपको डाल देता है। अल्लाह ताला हम सब महफूज रखे। तो इन्होंने दिल में इनके मर्ज था, अल्लाह ताला ने मजीद इनको मर्ज में मुबतला कर दिया। इनके हसद था तो और हसद में मुबतला कर दिया, कुफ्र था तो और कुफ्र में मुबतला कर दिया, इनके दिल में निफाक था तो और निफाक इनके दिल के अंदर डाल दिया। तो जितना इनके दिल में गुनाह थे, अल्लाह ताला गुनाहों के लिए और इनका दिल खोलता चला गया। तो गुनाह का की एक सजा ये होती है कि उसके बदले में मजीद किसी और गुनाह में बंदे को मुबतला कर दिया जाता है। और फिर ये मुनाफिकीन ना, मैंने बताया कि इनका डबल अजाब, अल्लाह ने फरमाया फलहुम अदाबुन अलीमु बिमा कानू यकज़िबून, कैसे आयत थी वो, हाँ वलहुम अजाबुन अलीमु बिमा कानू यकज़िबून, इनके लिए दर्दनाक अजाब है। क्यों? क्योंकि इन्होंने झूठ बोला। तो मुकाफिरों के लिए कहा था कि इनके लिए अजीम अजाब है। इससे पहले जो काफिरों वाली आयत थी उसमें उन्होंने फरमाया था वलहुम अजाबुन अजीम, कि काफिरों के लिए अजीम अजाब है, और यहाँ मुनाफिकों के बारे में फरमाया कि इनके लिए अलीम अजाब है। तो इनके लिए दोनों अजाब जमा हो गए, क्योंकि मुनाफिक असलन काफिर ही होते हैं, तो इनको काफिरों वाला तो अजाब मिलेगा ही,
लेकिन क्योंकि इनका जुर्म डबल है, इन्होंने कुफ्र भी किया है और निफाक भी किया है, तो इनका अजाब भी डबल है, इनको अजीम अजाब भी मिलेगा और दर्दनाक अजाब भी मिलेगा, और इनका अजाब आम काफिरों के अजाब से ज्यादा सख्त होगा। मुनाफी, इसलिए मैं इससे पहले भी आयत पढ़ चुका हूँ कि इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल असफली मिनन्नार, कि जहन्नम के सबसे निचले तबके में होंगे मुनाफिक, क्योंकि इनका जुर्म डबल था तो इनकी सजा भी आम काफिरों से डबल होगी। बिमा कानू यकज़िबून, क्यों? क्योंकि इन्होंने झूठ बोला। गुनाह तो इन्होंने बहुत सारे किए, ये धोखा देने वाले हैं, इनके दिल में मर्ज है, ये नमाजें नहीं पढ़ते, नमाजों में सुस्ती बरतते हैं, ये अल्लाह के रसूल का मजाक उड़ाते हैं, ये दीन का मजाक उड़ाते हैं, गुनाह तो इन्होंने बहुत सारे किए, लेकिन जब अजाब की बात आई तो अल्लाह ताला ने बुनियादी सबब अजाब का क्या बताया? बेमा कानू यकज़िबून, क्योंकि ये झूठ बोलते हैं, इनकी झूठ की वजह से इनको अजाब दिया जाएगा। यानी मुनाफिकीन की सारी खसलतों में सबसे बदतरीन खसलत क्या है? झूठ बोलना। सबसे नुमाया सिफत क्या है मुनाफिकीन की? झूठ बोलना। सबसे बड़ी चीज जो उनके किरदार में दिखाई देती है, सबसे बड़ा झोल, वो क्या होता है? झूठ बोलना। तो इनके झूठ की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन इनको अजाब में मुब्तला करेगा। तो झूठ जो है वो बहुत बड़ा गुनाह है, और अफसोस की बात यह कि हमारे माशरे में झूठ के गुनाह होने का ही तसव्वुर खत्म हो गया है। आदमी बल्कि झूठ बोलते हुए उसको एहसास ही नहीं होता कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, हालांकि झूठ मुनाफिकीन की सबसे बड़ी सिफत है। बल्कि गुनाह होने का तसव्वुर तो बहुत दूर की बात है, झूठ के को बाज मरतबा हुनर समझे जाने लगा है। बहुत सारे लोग जो है ना झूठ बोलने को एक जो है अपने लिए करामत समझते हैं, या एक तरह की एबिलिटी समझी जाने लगी है, एक तरह का फन बन गया झूठ बोलना, एक उर्दू वाला फन, फनकारी बन गया झूठ बोलना, कि जो झूठ बोल ले जाए वो दुनिया का सबसे बड़ा फनकार है, वो अपने आप को जहीन समझता है जो झूठ बोल करके लोगों को धोखा दे ले जाता है, खुश होता है वो अपने इस अमल पे कि मैंने तो झूठ बोल ले गया, झूठ बोल करके लोगों को धोखा दे दिया। हालांकि झूठ बोलना मुनाफिकीन की सिफत है, और मुनाफिक की सबसे नुमाया सिफत है, सबसे बड़ी सिफत है। देखिए इतनी सारी उनके सिफात बयान हुई है, लेकिन जब अजाब का जिक्र आया तो दूसरी सिफतों का जिक्र, बिमा कानू यख्तौन भी अल्लाह बोल सकता था, क्योंकि ये धोखा देते हैं। अल्लाह ने नहीं कहा कि ये धोखा दे सकते हैं, या ये देते हैं, या ये जो है नमाज नहीं पढ़ते, या ये जो है मुसलमानों का ठट्टा मजाक उड़ाते हैं, या दीन का इस्तेहजा करते हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं क्योंकि ये झूठ बोलते हैं, इसलिए अल्लाह ताला इनको जहन्नम में दर्दनाक अजाब देगा। ठीक है, अल्लाह के रसूल कुरान मजीद में अल्लाह ताला जो है इस झूठ की कबाहत समझ में आती है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में झूठ को जो है शिर्क के साथ जिक्र किया है। अल्लाह फरमाए फजतनिबू रिज्स मिनल औसान वजतनिबू कौलल ज़ूर, कि बुतों की बुतपरस्ती की गंदगी से बचो और झूठ बोलने से बचो। तो झूठ इतना बड़ा गुनाह है कि अल्लाह ताला ने उसको बुत परस्ती के साथ जमा कर दिया है। दोनों का जिक्र एक साथ के से इसकी कबाहत समझ में आती है। तो ये मुनाफिकीन के बारे में आयत थी जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनके दिलों में मर्ज है। मर्ज किस चीज का है? मर्ज है हसद का, मर्ज है कुफ्र का, मर्ज है निफाक का। फज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, तो क्योंकि दिल में मर्ज था, इन्होंने मर्ज का इलाज करने की कोशिश नहीं की, तो अल्लाह ताला ने इनके मर्ज में इजाफा कर दिया। इनका हसद बढ़ता जा रहा है, इनका कुफ्र बढ़ता गया, इनका निफाक बढ़ता गया, मुसलमानों की दुश्मनी इनकी बढ़ती गई। वलहुम अज़ाबुन अलीमुन, और उनके लिए दर्दनाक। अलीमुन का मतलब होता है मोहलिम, तकलीफ पहुंचाने वाला। अब तक जाहिर सी बात है, ये तकलीफ पहुंचाने वाला अजाब भी दोनों तरह का है। ये भी एक नुकता है कि एक तकलीफ तो वो होगी जो जिस्म को इनको पहुंचेगी, और एक तकलीफ वो होगी जो इनकी इज्जत को पहुंचेगी। गुनाही कुरान मजीद में एक अजाब के लिए सिफत ये भी आती है कि रुस्वा कुन अजाब। तो ये कि ये दर्द जो है वो सिर्फ इसको नहीं होगा कि इनके जिस्म को दर्द होगा, इनकी इज्जतों को भी दर्द होगा। नहीं, एक होता है ना कि आप किसी को तमाचा मार दें चार लोगों के बीच में, तो एक तो वो गाल के उसके दर्द होता है, और एक दर्द जो होता है ना दिल के अंदर होता है कि मेरी इज्जत पर हर्फ आ गया। तो अल्लाह ताला इनको जलील भी करेगा, जिल्लत का भी अजाब होगा, यानी इनकी ईगो को भी अजाब दिया जाएगा। जिस्म को तो अजाब मिलेगा, इनके ईगो को भी अजाब दिया जाएगा। तो अब कयामत का जो हौलनाक अजाब है, दर्दनाक अजाब, वो तो कितना खतरनाक होगा। यानी अल्लाह ताला बहुत रहमान और रहीम है, लेकिन जब अल्लाह ताला अजाब देने पर भी आता है तो उसका अजाब भी बड़ा सख्त है। बाज जो है सलफ कहा करते थे कि जो अल्लाह दुनिया में एक चौथाई दीनार की चोरी पर तुम्हारा हाथ काटने का हुक्म दे सकता है, उस अल्लाह से अपने आप को इतना भी मामून मत समझो कि वो ऐसे ही छोड़ देगा तुमको कयामत के दिन। अल्लाह ताला का की रहमत बहुत वसी है, लेकिन उसका अजाब भी बहुत सख्त है। शदीद, बेशक आपके रब की पकड़ बड़ी शदीद है। तो अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद किनको करनी चाहिए? जो अल्लाह ताला की
احکام پر عمل کرتے ہیں، لیکن جو اللہ تعالیٰ کے احکام سے دور بھاگتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید کی بجائے اللہ تعالیٰ کے عذاب کی طرف ان کی توجہ زیادہ ہونی چاہیے. اللہ ہم سب کو دین کا سیف ہے عطا فرمائے. تو یہ ہو گئی آیت نمبر دس. اب آیت نمبر 11 اور 12 اس کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ اگلے درس میں دیکھتے ہیں. چلیے ٹھیک ہے، ختم کرتے ہیں درس، وقت ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.